Hello students, welcome to Banik Smart Classes. I am Pritam Das, aptitude faculty in Banik and your aptitude mentor. Basically, I will teach you the recent vacancy of OPSC, which is ASO, Assistant Section Officer. In case of ASO, we will discuss both for the vacancy in Secretariat as well as High Court. So mainly, first we discuss about the syllabus of ASO, which are already mentioned in OPSC site for ASO exam. So the mentioned chapters are number system basics, arithmetic and geometric progression, arithmetic, algebra, mensuration, probability and statistics. First two chapters are not mentioned in OPSC site, but in the past couple of years, 2015 as well as 2019, mainly 5 to 6 questions are based on number system and arithmetic and geometric progression. We will discuss later what are the questions. Now, in case of number system, we have to discuss types of numerals, divisibility rules and its application, factorization, unit digit and last two digit, division, perfect division, successive division, number of zeros, fraction, remainder theorem and arithmetic and geometric progression. In case of number system, in the types of numerals, in 2015 types of numerals, on the basis of type of numerals, one questions are there. Next part, your arithmetic. In case of arithmetic, problems on miscellaneous, percentage, profit and loss, SI, CI, simple interest, compound interest, average, ratio and proportion, partnership, edges, mixture and allegation, time and work, pipe and cistern, speed time distance, train, boat and stream, permutation and combination, probability and statistics. Probability and statistics, on the basis of probability, on the basis of probability and statistics, mainly 3 to 4 questions are there in previous exams. Next, algebra. In case of algebra, we have to discuss sorts and indices, algebraic identity, degree of homogeneous equation, symmetry concept, maxima, minima, polynomials. But in case of algebra, the most important part for ASO exam is sorts and indices, algebraic identity and polynomial. You can see in 2015 and 2019 ASO exam, on the basis of polynomials, 4 to 5 questions are there in case of polynomials, and based on sorts and indices, 1 to 2 questions are there. Next, mensuration 2D, mensuration 3D, basically area and perimeter, volume and surface area in mensuration. Next part is here, linear equation. This chapter is not mentioned in your ASO syllabus, but if you see 2015 and 2019 exam question, 1 to 2 question is compulsory. 1 to 2 question is compulsory on the basis of unique solution, infinite solution and no solution. So these are the basic chapters. So mainly important for ASO syllabus, the question based, lots of question based on, many questions based on here number system. Next is your APGP, arithmetic progression, geometric progression, APGP. Next important section for you is your linear equation,
linear equation. Next is your polynomials. Next is your mensuration, fraction. So these are the basic question which appears asked in your exam. So you have to thorough these entire concepts, and in case of arithmetic, question is not so much tough as your SSC or banking exam. Questions are normal, just you have to focus on your speed. So today we will discuss the first basic chapter, which is number system. In case of number system, the first concept is here types of numerals. Means you can say, sir, what is the necessity of types of numerals? Is any question asked in the exam on the basis of types of numerals? So my answer is that if you do not understand what is the numerals, what is the numbers, then how can you conceptually strong? And one question was asked in 2015. What was the question? We will discuss later on the basis of types of numerals. So in types of numerals, we are discussing natural number, whole number, integer, next is your even number, odd number, consecutive number, consecutive even number, consecutive odd number, prime number, twin prime number, co-prime number, relatively prime number, rational number, irrational number, real number, decimal number, and perfect number. So first, we'll discuss natural numbers. So what do you mean by natural numbers? Natural number is basically known as a counting numbers. That means we can say the numbers which we use in our day-to-day life for the counting purpose. Is known as natural numbers. Day-to-day life means what? Basically, ame jodi kahiba, पिला दिने पढ़िया पई स्टार्ट करूचु, आमको जते बेले पेरेंट्स माने आमको 1, 2, 3, 4 काउंटिंग सिखांती, समान आमको बेसिक कौन स्टार्ट करती, 1 रु स्टार्ट करती, नहीं कि 0 रु स्टार्ट करती. बेसिकली समान आमको कौन सिखांती 1 to 100, मन रखिया पई कोंदो 1 to 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ऑनवर्ड्स. समान केबे भी कोंदन कि 0 रु सिख बोली. तो बेसिकली दीज आर द नेचुरल नंबर्स, बिकॉज दीज ऑल दीज नंबर्स आर नोन एज योर काउंटिंग नंबर्स. So counting numbers starting from 1 are called as natural numbers, which is denoted by capital N. So N is equal to set of, mu jo e jo curly bracket diya hai, e curly bracket ra meaning kon, set. Acha, what do you mean by set? Set means what? Collection of similar group of items. If I say human being is a set, then we all are the elements of human being, because we satisfy the criteria of a human being. That's why this similarity between these numbers is, all these numbers are used for counting purpose. That's why natural number means counting numbers, which we use in our day-to-day life for the counting purpose, also denoted as capital N. Example 1, 2, 3, 4 onwards. Next, all natural numbers are positive. Definitely, all natural numbers are positive. And 0 is not a natural number. Just mu kahi kasile, 0 is not a natural number. Ame etle sikuchanti 1 to count koriba, ame 1 ru sikuchanti, nai ki ame 0 ru sikuchanti. So 0 is not a natural number. Next is whole number. कौन लिखा है? All natural numbers and zero form the set of whole numbers. अच्छा, natural number हमें कौन को लिख? All the counting numbers, that means 1 to n. N means what? Or 1 to infinite.
एक वन टू इनफाइनाइट आम लिखिपर वन टू एन दैट मीनस यार किसी लिमिटेसन ना अनलिमिटेड सो वन टू एन ह्विच इज कंबाइंड विथ जीरो ह्विच इज कंबाइंड विथ जीरो इज नोन एज योर होल नंबर सो नेचुरल नंबर इनक्लूडिंग जीरो इज नोन एज होल नंबर एंड ह्विच इज डिनोटेड बाय कैपिटल डब्ल्यू एग्जाम्पल वन टू थ्री फोर ऑनवर्ड्स ये कौन थी आमर ना नेचुरल नंबर आम तक कौन एड करदे ना जीरो सो जीरो विथ नेचुरल नंबर जीरो विथ नेचुरल नंबर इज ए सेट ऑफ होल नंबर्स सो दिस इज योर नेचुरल नंबर एंड दिस इज योर होल नंबर नेक्स्ट इंटीजर्स नाउ ए क्वेश्चन अराइजेस इन आवर माइंड कि सर वी हैव नेचुरल नंबर वी हैव होल नंबर वी डू नॉट फेस एनी प्रॉब्लम इन काउंटिंग सो व्हाट इज द नेसेसिटी ऑफ इंटीजर नंबर सिस्टम व्हाट इज द नेसेसिटी ऑफ इंटीजर नंबर सिस्टम ना व्हाट इज द नेसेसिटी ऑफ इंटीजर नंबर सिस्टम लिसन इफ वी सॉल्व एन इक्वेशन इफ वी सॉल्व एन इक्वेशन कि ए प्लस बी इज इक्वल टू एक्स आई राइट एनी इक्वेशन ए प्लस बी इक्वल टू एक्स एंड माई कंडीशन और ए प्लस बी इक्वल टू एक्स और वी कैन से ए प्लस एक्स इक्वल टू बी लेट दिस ए प्लस एक्स इक्वल टू बी एंड माई कंडीशन इज दैट कि ए इज ग्रेटर देन बी देन द सल्यूशन ऑफ द इक्वेशन एक्स इज इक्वल टू बी माइनस ए आम यहाँ तो लिखा एक्स इक्वल टू बी माइनस ए सो ए प्लस एक्स इज इक्वल टू बी एक्स इज इक्वल टू बी माइनस ए एज वी ऑलरेडी से कि ए इज ग्रेटर देन बी देन स्मॉलर नंबर माइनस लार्जर नंबर ऑलवेज गिव्स यू ए नेगेटिव वैल्यू क्लियर दिस नेगेटिव वैल्यू नाइदर कम्स अंडर योर नाइदर कम्स अंडर योर नेचुरल नंबर सिस्टम नॉर कम्स अंडर योर होल नंबर सिस्टम बिकॉज नेचुरल नंबर स्टार्ट्स फ्रॉम वन टू एन होल नंबर स्टार्ट्स फ्रॉम जीरो टू एन सो नेचुरल एंड होल नंबर भितर केबी भी तो नेगेटिव नंबर आसपरिवन सो टू एराडिकेट दिस प्रॉब्लम दिस नेगेटिव प्रॉब्लम ए न्यू नंबर सिस्टम कम्स अप व्हिच इज नोन एज इंटीजर नंबर सिस्टम इज दैट क्लियर दिस इंटीजर नंबर सिस्टम कैन बी रिप्रेजेंटेड इन द फॉर्म ऑफ आई और जेड दैट मीन्स इन केस ऑफ इंटीजर नंबर सिस्टम इन केस ऑफ इंटीजर नंबर सिस्टम If this is integer, it is of two types. Basically, one is your negative integer, another is your positive integer. Positive integer is basically known as your counting numbers. That means natural number. That means positive integer starts from plus 1, plus 2, plus 3, up to plus n. Negative integer, negative counting numbers, which means starts from minus n or minus infinite up to minus 3, minus 2, minus 1. So positive integer means plus 1 to plus n, negative integer means minus n to minus 1. But the integer number system is the combination of both negative integer number positive integer number as well as zero you cannot put zero inside negative integer you cannot put zero in positive integer number because zero is neither positive nor negative that's why the total integer number system I or z can be represented in the form of this minus infinite to minus 1 this is your negative integer plus 1 to plus infinite positive integer so positive integer which includes 0 is known as your integer number system is that clear that's why one example is there minus 3 minus 2 minus 1 are called as set of negative integers 1 2 3 are called as set of positive integers 0 1 2 3 dekho 1 2 3 kon thila set of positive integer whenever I add 0 in this
is called as a set of non-negative integers. Non-negative integers. Zero जिदी include है गला. तो as you already say कि zero is neither positive and nor negative. So in case of integer, positive integer means counting numbers. Counting numbers means natural number, that means n. If zero is added, these both are called as non-negative integers, or you can say this whole number. So integer number is the combination of both negative integer as well as positive integers, which includes zero. Now if we know integer part, now we have positive counting numbers, we have negative counting numbers, and also we have zero. Now we have no problem in counting. Now the total positive, negative, zero, all are residing under your integer number system. Is that clear? So these are the integer number system. Next, even number. Next is your even number. Even number. School to body body also even number. Jugma sankhya, jamu sankhya, dui dwara vibhajita. So the number which is divisible by 2 is called an even number. For example, 2, 4, 6, 8, etc. Listen, 2 can be written as 2 into 1. 4 can be written as 2 into 2. 6 can be written as 2 into 3. That means 2 into something is always divisible by 2. If a number is multiplied with 2 and then you divide that number particularly by 2, then it also divisible. So if a number is divisible by 2, then it is called as even number. So you can represent even number as, if a number is k, and suppose you want to make this k into an even number, then just multiply it with 2. Just multiply with 2. That means we can say x is equal to 2k is an even number. Is an even number. Now condition arises ki whether this k, the variable k, this k belongs to whether natural number or whole number or integer. Many students reply that, sir, k is belongs to natural number, which is completely wrong. Which is completely wrong. Reason is that if you put k equal to 2, then x equal to 4, which is an even number. Suppose a student put k equal to minus 2, then x is equal to minus 4, and you can't say that minus 4 is an even number. Minus 4 is 100% even number, because minus 4 is divisible by 2. So k is always belongs to your integer. You can put also 0. That's why we can say that in case of even number or divisible by 2 cases, we must say the unit digit of, if the unit digit of a number is 0, then that number is divisible by 2. Clear? So x is equal to 2k, that means k is always belongs to integer. So even number. Next is odd number. Listen, in case of odd number, in case of odd number, in case of odd number, a counting number which is not divisible by 2 is called an odd number. School le padicha ajugma sankhya. That means the number which is not divisible by 2. Listen, in case our number system, but in our counting numbers or in our number system, whatever you can say, the numbers are 1, 2, 3, 4, 5, 6, and so on. Listen, after even number, definitely an odd number is there. An odd number is there. So, in case of even number, we said x equal to 2k is an even number. So if after even number an odd number is there, then we must say in case of odd numbers, x is equal to 2k plus 1 is an odd number. X is equal to 2k plus 1 is an odd number. Here also k is belongs to integer. See, if you put k is equal to 2,
then 2 2 are 4 plus 1 5 x equal to 5 an even number. If you put k equal to minus 3 then 2 into minus 3 minus 6 minus 6 plus 1 minus 5. So both are odd number. So if the even number is 2k then 100% odd number is 2k plus 1. In our number system even number and odd number are always in the alternate manner. That means after even 100% and odd number is there, after odd number and even number is 100% there. Clear? So these are the things. A counting number which is not divisible by 2 is called an odd number. Example 1, 3, 5, 7, etc. Note, 0 is an even number. Most important. Many students think that 0 is neither even nor odd. Listen carefully. 0 is always an even number. 0 odd number kebhi bhi nahi. Reason is that, suppose 2 is an even number. 4 is an even number. Even plus even is equal to even or not. 1 odd number. 3 odd number. Add kar lete hain 4. Even plus even, even. Odd plus odd, even. Let's say 0 is an odd number. Suppose ame kahile ki 0 gude odd number. तो आमे जान ले कि ओड नंबर रे ओड नंबर को ऐड करले इवन नंबर आसीयो कथा तो 0 जदी ओड नंबर हुए सेइतरे जदी मु गुटे कोनसी गुटे ओड नंबर ऐड करली तो केते आसुची देखो सेई ओड नंबर आसुची तो ओड प्लस ओड एक्चुअली कोन आसीबा कथा इवन बट एटी कोन आसी गला ओड इट प्रूव्स दैट 0 कैन नॉट बी एन ओड नंबर बट इफ यू कंसीडर 0 एज इवन you consider 0 as an even. Now you can add 0 plus any even number, it gives you an even number. Is that clear? Because even plus even is always even, that's why 0 is always an even number. Remember it. 0 is neither positive nor negative. But whenever the topic comes to even or odd, 0 is always an even number. Clear? So these are the even number and odd number. Next, coming to the next part, consecutive number. Whenever we are discussing, we will discuss about the average chapter. Basic questions comes from your consecutive number, consecutive even or odd number. The most important concept. Consecutive number means what? If the difference between two number is 1, any number you can take, any two number, if the difference between them is 1, then these two numbers is known as your consecutive number. Listen, 1 and 2, difference is 1, 5 and 6, difference is 1. So consecutive number means difference between two number is 1. Suppose if I take a number is n, then its two consecutive numbers are, one is n minus 1, another is n plus 1. You can take any number. Suppose here is 5, then 5 minus 1, 4, 5 plus 1, 6. Now 4 plus 5, consecutive number because difference is 1, 5 and 6, consecutive number because difference is 1. So you can take any number, any two number among, sorry, any two number you can take. If the difference between two number is 1, then you must say these two numbers are always a consecutive number. Now coming to the next part, the consecutive even or consecutive odd. Consecutive even or odd, that means consecutive even or consecutive odd number. Difference between two consecutive even or odd number is always 2. These are the most important part, basically consecutive odd. Listen, for example, 2 and 4, difference is 2. 5 and 7, difference is 2. Suppose n is a number, then it's 2. If the difference between two consecutive number and two consecutive odd number is always 2, then if n is a number, then its two consecutive even numbers are, you must say, okay, sir, n minus 2 and n plus 2.
For example, if I take 6 here, so 6 minus 2, 4, 6 plus 2, 8, difference between 4 and 6 is 2, difference between 6 and 8 is also 2. So the difference between two consecutive numbers is always 2. Now question arises. Suppose in case of average chapter, the question saying that the sum of 5 consecutive numbers. 5 consecutive numbers matlab difference is 1. So if you write 5 consecutive numbers, you can write n plus 1, n plus 2, n plus 3, n plus 4. Yes or no? 5 consecutive numbers because difference is 1. If the question is the 5 consecutive even number, ame kon janle consecutive even number matlab difference kete asbo 2. So the consecutive even number ame kouchanti 4 ta, suppose ki 5 ta, suppose ame kahile n, next kete asbo difference jodi 2 thai, next kete asbo na n plus 2, next kete asbo n plus 4, next kete asbo n plus 6, next kete asbo na n plus 8. Is that clear? Listen, the difference between them is 2. N plus 2, difference 2. N plus 2, N plus 4, difference 2. N plus 6, N plus 8, difference 2. Now, what the student do mistake in the exam is, just for common sense, if the question is 5 consecutive odd number, then they suddenly think that 5 consecutive odd number, that means n plus 1, n plus 3, n plus 5, n plus 7. They did this, which is completely wrong, because n plus 5, n plus 7, difference 2, n plus 3, n plus 5, difference 2, n plus 1, n plus 3, difference 2, but n plus 1, difference is 1. That means n plus 1 is not consecutive odd number, rather it's a consecutive number. In case of number system, I already discussed ki in case of number system, whenever we are writing the numbers, the even number and odd numbers are always in the alternate manner. That means 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and so on. Whenever two consecutive even number is as per concern, 2 and 4. So 2 and 4 jodi ame consider karuchanti, the difference between 2 and 4 kete dekho, eti gote difference achi, eti gote difference achi, kete difference asila 2 ta. Jodi ame difference nale 5 aur 7 bhitare, 5 and 7 bhitare ame difference nouchu, to difference kete aschi dekho, here also 1, here also 1. So whether it may be consecutive even or consecutive odd, the difference is always 2, always 2. Remember that if the question is consecutive number, then difference is 1. If the question is consecutive even or consecutive odd, the difference is always 2, always 2. Then if the consecutive even number is n plus 2, n plus 4, n plus 6, n plus 8, similar way the consecutive odd numbers are also in this format, in the same format. Listen, here if a number is n, then consecutive odd numbers are n minus 2 and n plus 2. If you put in place of n, suppose 5, then n minus 2 will be 3, n plus 2 will be 7. Now the difference is 2, the difference is 2. Is that clear? Similarly, if the consecutive even or consecutive number concern, then we must write n minus 2, n plus 2. And if the question is ki 5 consecutive even number, 5 consecutive odd number, the format is completely same. Even and odd cases are completely same. Rahiwa. Is that clear? So consecutive number, and this is your consecutive even or consecutive odd number. Prime number. School le padhi gascha. Maulika sankhya. Kon padhithila school le? Jeu sankhya ra kebala matra tuiti gunaniyaka thiba. That means what? If a number has only two factors. Only two factors, and the two factors are 1 and the number itself. 1 and the number itself. A counting number is called a prime number when it has exactly two factors, that is 1 and the number itself. 1 and the number itself. For example, 2, 3, 5, 7, 11, etc. For example, 2. In case of 2, we can write 1 into 2 or 2 into 1. So
So the two factors are 1 and the number itself. Suppose you are writing 17. That means 1 into 17 and 17 into 1. So two factors, one is 1 and the another number is 17. So basically in case of prime number, there are only two factors and the two factors are 1 and the number itself. So these are the prime numbers. June I discuss kole ki prime number, a prime number, inside the prime number, there are huge concepts are there. First concept, prime number starts with 2. You cannot say 1 is a prime number because 1, factors are 1 itself. 1 itself. So in case of 1, there is one factor, there is only one factor 1. But for prime number, we have to satisfy a number has at most two factors. That means two factors must be there. One is 1 and the numbers itself. So 2 is the only even number which is prime number. 2 is the only even number which is the prime number. School la ame padichanti. School la ame kon padichanti? Bahi re emti lekhai thai. Vishesh drashtavya bindra. Kon lekhai thai? Dui kevala matra moliko sankhya je ki hochi jugma sankhya. So 2 is only an even number which is prime number. A prime number is always greater than 1. Already discussed ki 1 kebe bhi prime number nuhe. So that means prime number must be greater than 1. 1 is not a prime number. Next, prime number example ame dekhile ki 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 and so on. Most important part, 3, 5, 7 is only consecutive prime numbers having difference 2. Having difference 2. 3, 5, 7, listen, 3, 5, 7 is only consecutive prime number. And with the difference, it will be 2, 2, 3 plus 2, 5, 5 plus 2, 7. So 3, 5, 7 is only consecutive prime numbers having difference 2. And how many cases will be in this case? Only 3, 5, 7 cases will be in this case. So 3, 5, 7, most important part, 3, 5, 7 is only consecutive prime numbers having difference 2. Next, just remember that in case of questions are asking the number of prime numbers between 1 to 50, is 15, 1 to 100 is 25. That means 1 to 50 bhitare prime numbers ketra asibo na 15, 1 to 100 bhitare prime number ketra asibo na 25 ta asibo. So these are the basic concept of your prime numbers. So prime number means two factors, 1 and the number itself. Example 2, 3, 5, 7 onwards. Basically, number of prime numbers between 1 to 50 is 15 and 1 to 100 is 25. So these are the basic of your prime numbers. Composite number. Composite number means jogiko sankhya. School la ame padhithile. Basically, moliko sankhya and jogiko sankhya ame school la padhithile. Jogiko sankhya bela ame padhithile. Ki jeu sankhya re dui ru tatadhiko gunaniyako thai. That means what? The number which has more than two factors. The numbers which has more than two factors is known as composite number. Listen, composite. This consists of two syllables. One is compo, another is zite. Compo, another is your zite. That means if a number is composed by various number, if a number is composed by various number, that means if a number has more than two factors, if two factors are there, then it's prime number. If two factors, more two factors, gote adhikar hoy, matlab more than two factors, then that number is known as composite number. Non-prime numbers are known as composite number. Yes, of course, because in case of prime number, there are only two factors. So non-prime, jo sankhya prime number nuhe, non-prime numbers are known as composite numbers. They must have at least one factor apart from 1 and itself. Yes or no? Ame koi thile, in case of prime number, there are only two factors are there. One is 1 and the another one is the number itself. But in case of composite number, they must have at least one factor apart from 1 and itself. 1 and itself is common. It's a basic rahibo. 1 and itself is prati number rahibo. But एथिरे कोन आसीबो ना आउट एक्स्ट्रा किसी आसीबो 1 एंड इटसेल्फ को छल्ला परे आउट ए नंबर आसीओ दैट मींस फॉर एग्जांपल वी कैन टेक 4 सो 4 वी कैन राइट एज 1 * 4
we can write 2 into 2, we can write 4 into 1. So one factor is 1, another is 2, another is 4. But there are 3 factors. So if a number has more than 2 factors is known as composite number. So composite number ame kon kahile composite, composed by various number. If a number is composed by various number, jodi gote sankhya bahut gudiya sankhya dwara gathit hoithae taku ame kon kahiba na composite number. 1 is not a composite number. Acha aguru ame kon kahithile 1 is not a prime number because 1 ro gote hi factor thila 1. Acha 1 is not a composite number because 1 ro se gote hi factor ta achi ना दुईटा अच्छे ना दुई रु अधिक अच्छे. सो वन इज नॉट ए कंपोजिट नंबर दैट मीन्स वन इज नॉट ए प्राइम नंबर वन इज नॉट ए कंपोजिट नंबर. फोर इज द स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर. देख कंपोजिट नंबर स्टार्टिंग कौन हो फोर बिकज वन टू थ्री फोर. वन तो प्राइम भी नुहे कि कंपोजिट नुहे. टू एंड थ्री आर प्राइम नंबर. कंपोजिट नंबर स्टार्ट कौन हो फोर रु स्टार्ट हो. 4 is the smallest composite number. All natural number, this is most important, most important. All natural numbers are either prime or composite number. Answer is completely no. Kahiki, all natural number are either prime or composite number. Natural number start kondu huchi. Now 1 to start huchi. And 1 ta ame kahile ki prime bhi nuhe ki composite bhi nuhe. तो ऑल नेचुरल नंबर आर आइदर प्राइम और कंपोजिट केबे भी हेई परबो नाही नॉट पॉसिबल. पर जे हमें कहि परबा ऑल नेचुरल नंबर्स एक्सक्लूडिंग 1 एक्सक्लूडिंग 1 आर आइदर और प्राइम आइदर प्राइम और कंपोजिट देन इट्स ट्रू स्टेटमेंट विल बी ट्रू. बट इफ वी राइट ऑल नेचुरल नंबर आर आइदर प्राइम और कंपोजिट नंबर इट कैन नॉट बी ट्रू. Is that clear? The basic concept is there ki 1 is not prime or composite number. 1 ko tame prime re count kari paribo ni ki 1 ko tame composite re bhi tame count kari paribo nahi. 4 is the smallest composite number and all natural numbers are either prime or composite number. This statement is completely false. Clear? So these are the prime number and prime number means only 2 factor, composite number means more than 2 factors. Twin prime, को प्राइम, रिलेटिवली प्राइम. बहुत जन कहते कि को प्राइम एंड रिलेटिवली प्राइम इज कंप्लीटली सेम. बट आई मस्ट से कि ट्विन प्राइम, को प्राइम, रिलेटिवली प्राइम देयर इज सम सिमिलैरिटी एमंग देम, ऑल्सो देयर इज सम डिफरेंस एमंग देम. फॉर एग्जाम्पल प्राइम नंबर मीन्स ओनली टू फैक्टर, वन एंड द नंबर इटसेल्फ. Twin prime number means if the difference between two prime number is 2, if you take as your wish any two prime number, condition provided that there must be difference 2 between these two prime number, then these numbers are known as twin prime number. For example 3 and 5 difference is 2, both are prime number. 11 and 13 both are prime number and difference is 2. 29 and 31 both are prime number and difference is 2. So these are the twin prime numbers. Okay, if you think that ki if we take 3 and 5 both are prime number and if you find the HCF highest common factor or GCD greatest common divisor between these two prime number 3 and 5, then you must say the GCD or the HCF of 3 and 5 is 100% 1. 1 to adhika hei paribani because eman ka bhitare konosi common factor nahi. So basically ame kahi pariba in case of twin prime the difference between two prime number is always 2 and the HCF between two prime number is 1. Next is co prime number. Co prime number ka kahiba na set of any two prime numbers. You can take any two prime number. Ethi ame kon kahithile you have to take any two prime number, condition provided that there must be difference 2 between the two number, between two prime number. But in case of co prime number, set of two prime number, you can take any prime number, any two prime number, then these numbers are known as co prime number. You can take 2 and 5, you can take 11, 9, 11 and 19, this is 2 comma 5, 11 comma 19. So you can take any of the two prime, suppose you can take 17 and 23. Both are prime number. So 17 and 23 you can count as co-prime number.
Here also, if we take HCF of 17 and 23, here also the HCF is 1. So HCF of twin prime number 1, HCF of co-prime number is also 1. Next, coming to the part, relatively prime number. Relatively prime number means what? Set of any two numbers having HCF 1. Set of any two numbers having HCF 1. That means what? In case of relatively prime number, we must say you can take any two number, whether it may be even, whether it may be odd, whether it may be prime, whether it may be composite, you can take any number, condition provided that there must not be any common factor excluding 1. If there is no common factor between two number and the HCF is 1. HCF 1 means the common factor between these two number is 1. So if there is no common difference between two number excluding 1, then these two numbers are called as relatively prime number. For example, you can take 4 and 9. Listen, 4 is an even number, 9 is an odd number. 4 is composite number, 9 is also composite number. But if you take the HCF between 4 and 9, then HCF between 4 and 9 is 1. No common factor. If you take 5 and 8, 5 is odd, 8 is even, 5 is prime, 8 is composite, but the HCF is 1 because there is no common factor except 1. So if we discuss twin prime, co-prime and relatively prime, twin prime, co-prime and relatively prime, this is the summary of twin prime number, co-prime number and relative prime number. Every twin prime number is co-prime, every co-prime number is relatively prime number, but reverse is not true, but reverse is not true. That means what? In case of twin prime number, we must say HCF between two prime number is 1, and we have to take two prime number having difference 2. In case of co-prime number, we have to take any two prime number, and if we take any two prime number, their HCF is obviously 1. In case of relatively prime number, we can take any number, whether it may be prime or composite or even or odd, you can take any number as your wish, condition provided that there must not be any common factor between these two number except 1. So the similarity between twin prime, co-prime and relatively prime number is, in all the three cases HCF is 1. HCF is 1, whether it may be twin prime or co-prime or relatively prime, the HCF is always 1. That's why if we take twin prime number, for example, we can take 3, 5, these are the twin prime, difference is 2, 2 prime numbers are there. In case of co-prime number, any 2 prime number you have to take, suppose I can take 11, 13, is that clear? So if you take twin prime number, then it's obvious that 3 and 5 are co-prime number because these two numbers are prime number. Clear? And in case of relatively prime number, suppose you can take 14, 19. This is the prime number and 14 is your composite number. 14 and 19 is a relatively prime number. But what we said, in case of relatively prime number, we can take any two number if there must not be any common factor between these two number except 1. That's why 3 and 5, HCF is 1. 11, 13, HCF is also 1. So twin prime can be considered as co-prime, and co-prime can be considered as relatively prime number. But the reverse is not true. You cannot say ki all the relative prime numbers are co-prime and all the co-primes are twin prime. You cannot say. But you can say twin prime is a co-prime, every twin prime is a co-prime, every co-prime is a relatively prime number, and every twin prime is also a relatively prime number. But the reverse is not true. I think this is the most important part in case of prime number cases. I think this is clear. Next, rational number. This is the most important part in your number system. Rational number.
A number that can be expressed as in the form of P by Q is called as rational number, where P and Q are integer and Q not equal to zero. School le porisole rational number porimeya sankhya jo sankhya ku tumhe P by Q form mate represent kori parucho taku tumhe kon kahuchu na rational number, condition provided that P and Q both are integer, that means positive hei pare negative bhi hei pare, and Q cannot be zero, because if P by Q format is there, P by Q and Q is zero, then something by zero it leads to infinite. Zero by something, zero. Something by zero, infinite. Zero by zero, C and D cannot be determined. Clear? That's why if we take example 3 by 5, 7 by 9, 14 by 8, so these are the rational number, because all these numbers are in the form of P by Q and Q not equal to 0. That's why these numbers are rational. So if a number is represented in the form of P by Q, Q not equal to 0, and P and Q both are integer, then that number is known as rational number. Now coming to the next part, irrational number. Irrational number, I have also written this much, ki a number which cannot be expressed as P by Q is called as irrational number, where P and Q are integer, where Q and Q not equal to 0. But what do you mean by a number which cannot be expressed as P by Q? P by Q format re express ame kori pariba nahi, yar meaning kon? तुम्हें बुक्स को जीवा बुक्स रे भी लिखा है, इन केस ऑफ स्कूल बही तुम देखो, इन केस ऑफ तुम्हें कॉम्पिटिटिव बही देखो, बही रे भी एमती भी लिखा है कि इफ ए नंबर इज नॉट रेशनल इज नोन एज इरेशनल. व्हाट डू मीन बाय दिस? मु यदि कहिबी राम किए, तुम कहब कहना से सीता नुए सी होउ राम, तो एमती तुम कहि परिबे. तुम हमको बुझिया पई पड़िबो कि व्हिच कैन नॉट बी एक्सप्रेस्ड एज पी बाय क्यू इज कॉल्ड एज इरेशनल नंबर, व्हेयर पी एंड क्यू आर इंटीजर, क्यू नॉट इक्वल टू 0. यार मीनिंग एक्चुअली कौन? हमें स्कूल भी पढ़ी 9th क्लास रे, कौन स्कूल ले पढ़ी थे? रूट टू एक अपरिमेय संख्या प्रमाण कर. सेठी भी हमें स्टेप लिखुले कि मन कर रूट टू एक अपरिमेय संख्या, रूट टू इज इक्वल टू पी बाई क्यू, क्यू नॉट इक्वल टू 0, एमती लिखुले. मझे दुटा स्टेप भी हमें लिखुले, लास्ट को हमें लिखुले सिद्धांत उपनीत हो रूट टू एक अपरिमेय संख्या. बट ये कौन दुटा स्टेप हमें लिखी से दुटा स्टेप ही हमें बुझा कि इरेशनल नंबर, हाउ कैन वी डिफाइन इरेशनल नंबर एंड how it differs from a rational number, how it differs from a rational number. So coming to the part, what is irrational number? What is irrational number? Now suppose in case of irrational number, suppose I can write 1 by 2, 1 by 4, 1 by 3. I take 3 example. 1 by 2, if I say कि 1 by 2, मतलब 1 by 2 fraction based होचे, so 1 by 2 को हमें लिखिबा, हमें लिख परिबा 0.5, 1 by 4 हमें कौन लिख परिबा 0.25, 1 by 3 हमें लिख परिबा 0.333 and so on. जोंटा कि हम स्कूल ले भी कुआ हिची recurring value, ता माने 3 by 9 बोली हम कुआ हितो. Is that clear? So 1 by 2.5, 1 by 4.25, 1 by 3.333 and so on. तो आम आगे केमती लिखुंत ना 0.3 रो बार भी आम एमती लिखती 3.3 रो बार. तो आम कहला कि जितना नंबर उपर बार सिंबल थी डिनोमिनेटर आम से 9 लगेदे. सो 0.3 बार मतलब गोटे डिजिट उपर बार सिंबल अच्छी, तो 3 डिवाइडेड बाय 9. सो जदि आम 1 रे 2 को डिवाइड करें 2-1 ले 2 को फास्ट, तो डिविजन पसिबल नुह कहीं ना न्यूमरेटर स्मॉल अच्छी. जब हमें डेसिमल पॉइंट को कंसीडर करवा तो 0.8 आसीगला 0, सो 2 5 10 कौन आसगला रिमाइंडर ये आसगला ना 0. जदि ये रिमाइंडर 0 आसगला तो डेसिमल पॉइंट पर आफ्टर डेसिमल पॉइंट पर यही प्लेस आउ कि आसवर चांसेस अच्छी कि कंप्लीटली नो. तो मैंने यदि मुझे कहूँ 1/2.5 मैंने आपर आज किसी आसवर चान्स ही ना, ये हूँ एंड. सिमिलरली मुझे कहूँ कि 1/4 तमें 0.25 पर आउ किसी तो आसवर चान्सेस ना. तो मैंने मुझे रिमाइंडर 0 पाई आपको कौन कह जाए परफेक्ट डेसिमल टर्मिनेसन पॉइंट. कौन कह जाए परफेक्ट डेसिमल टर्मिनेसन पॉइंट. तो परफेक्ट डेसिमल टर्मिनेसन पॉइंट मैंने कौन आफ्टर डेसिमल पॉइंट यू कैन नॉट प्रोसीड, मतलब आफ्टर डेसिमल पॉइंट यू मस्ट गेट ए टर्मिनेशन पॉइंट, मतलब एट दैट मोमेंट द रिमाइंडर इज 0, एट दैट मोमेंट योर रिमाइंडर इज 0. तमने 0.5 पर आउ किछ आसीबार चांस नै, 0.25 पर आउ किछ आसीबार चांस ही नै.
तो आफ्टर डेसिमल को कौन कहा जाए परफेक्ट डेसिमल टर्मिनेशन पॉइंट, मतलब डेसिमल पॉइंट पर आफ्टर डेसिमल पॉइंट यू विल गेट ए टर्मिनेशन पॉइंट, मतलब एटे सर आउ किसी डेसिमल पॉइंट को तुम एक्सटेंड ही कर पार्बन, तम मैंने ये पॉइंट फाइव होगा ये पॉइंट टू फाइव होगा, तो आपको कौन कह जाए पॉइंट फाइव पॉइंट टू फाइव किसी आसवर चान्स ही ना, तो आपको आम कौन कहिया बोली कहले ना परफेक्ट डेसिमल, परफेक्ट डेसिमल टर्मिनेशन पॉइंट, परफेक्ट डेसिमल टर्मिनेशन पॉइंट मन रख। बट इन केस ऑफ 1 बाय 3 એટલે મે 1 ને 3 કુ ડિવાઇડ કરે 1 રે અમે 3 કુ ડિવાઇડ કરે તો 0.10 આસી ગલા 3 9 1 10 3 9 1 10, એ એમ થી મને કોણ કરીવો રિપીટ હે કે ચાલીવો યાર કિચે એન્ડ હી તમે પાઈવો ની તમને એટી કોણ આસી ગલા રિપીટેટિવ વેલ્યુ, રિપીટેટિવ વેલ્યુ ઓર આકુ કોણ કહા જાય ના રિકરિંગ વેલ્યુ, रिपीटेटिव वैल्यू और रिकरिंग वैल्यू। एबे आम आगुरी पढ़ते कौन जदि गोटे नंबर को आम पी बाय क्यू फॉर्मेट लिखि परबा क्यू नॉट इक्वल टू जीरो पी एंड क्यू बिलोंग्स टू इंटीजर देन द नंबर इज नोन एज रेशनल नंबर। एबे टिके रिवर्स ऑर्डर आम बुझा आम एबे कहिबा कि 1 बाय 2 रे वैल्यू आम केते पाइले 0.5, 1 बाय 4 रे वैल्यू केते पाइले 0.25, 1 बाय 3 रे वैल्यू आम केते कहिले 0.3 रो बार। ए मु कहूछि इफ ए नंबर, मतलब इफ ए नंबर हैज ए पर मु बर्तन फ्रैक्शन पार्ट को जाई नहीं, मु बर्तन डेसिमल पार्ट को आछि। इफ ए नंबर हैज ए परफेक्ट डेसिमल टर्मिनेशन पॉइंट, इफ ए नंबर हैज ए परफेक्ट डेसिमल टर्मिनेशन पॉइंट और ए रिपीटेटिव और रिकरिंग वैल्यू, इफ ए नंबर हैज बारंबार कहू छी इफ ए नंबर हैज इधर ए परफेक्ट डेसिमल टर्मिनेशन पॉइंट और रिपीटेटिव और रिकरिंग वैल्यू, देन दीज नंबर्स, देन दीज नंबर्स कैन बी रिप्रेजेंटेड इन द फॉर्म ऑफ पी बाय क्यू, क्यू नॉट इक्वल टू जीरो एंड पी एंड क्यू बोथ आर इंटीजर, देन द नंबर इज नॉन एज रेशनल नंबर, देन द नंबर इज रेशनल नंबर। तो रेशनल नंबर जो आम लिखी कैन बी एक्सप्रेस इन द फॉर्म ऑफ पी बाय क्यू एंड पी एंड क्यू आर इंटीजर एंड क्यू नॉट इक्वल टू जीरो, यार मीनिंग होची इफ द नंबर हैज टू बी ए रेशनल नंबर, जो नंबर को रेशनल नंबर सैटिस्फाई होबार अछि तो बेसिकली तार दुटा प्रॉपर्टी सैटिस्फाई करियार अछि, मतलब इधर तमने आइदर से नंबर परफेक्ट डेसिमल टर्मिनेशन पॉइंट रहउथु फर्स्ट पॉइंट और एल्स से नंबर गुटे रिपीटेटिव बा गुटे रिकरिंग फील रहउथु, इट्स कंपलसरी, इट्स कंप्लीटली कंपलसरी। तो नंबर परफेक्ट डेसिमल टर्मिनेशन पॉइंट रहिबा निहत दरकार और रिपीटेशन वैल्यू बा रिकरिंग वैल्यू रहिबा मैंडेटरी, ए दुटा भितर गोटे कंडीशन सैटिस्फाई करिया माने मतलब मैंडेटरी। यदि ए दुटा पॉइंट रु गोटे ही पॉइंट सैटिस्फाई करिगला देन आम कही परिबा कौन ना दिस नंबर्स आर रेशनल नंबर, कौन कही परिबा दिस नंबर्स आर रेशनल नंबर, दिस नंबर्स आर रेशनल नंबर। देन व्हाट डू मीन बाय इरेशनल नंबर, जोटा आम कही कैन नॉट बी एक्सप्रेस इन द फॉर्म ऑफ पी बाय क्यू, तार मीनिंग है या इफ ए नंबर हैज नीदर ए परफेक्ट डेसिमल टर्मिनेशन पॉइंट नॉर ए रिपीटेटिव और रिकरिंग वैल्यू देन दैट नंबर इज नोन एज इरेशनल नंबर। दैट्स व्हाई वी कैन से ए नंबर व्हिच कैन नॉट बी एक्सप्रेस एज पी बाय क्यू, नॉट एक्सप्रेस इन द फॉर्म ऑफ पी बाय क्यू, मतलब दैट नंबर हैज नीदर ए परफेक्ट डेसिमल टर्मिनेशन पॉइंट नॉर ए रिपीटेटिव और रिकरिंग वैल्यू। कंप्लीटली मन रखिबो ए दुटा पर्टिकुलर जिनस मन रखा बाध्यता, इज दैट क्लीयर। आउ जाना दरकार नहीं कि कैन नॉट बी एक्सप्रेस इन द फॉर्म ऑफ पी बाय क्यू, एवं मन रखिबो कौन रेशनल नंबर मतलब ए दुटा भितर गोटे कंडीशन सैटिस्फाई करिया मैंडेटरी, इरेशनल नंबर मतलब ए दुटा जाक कंडीशन सैटिस्फाई करिबो नाही। तो एबे देखिबा कि इरेशनल नंबर जो अच्छी, इरेशनल नंबर जो अच्छी आपको भलसे बुझा कि इरेशनल नंबर आम कौन कह ना आम कहले परफेक्ट डेसिमल टर्मिनेशन पॉइंट रही रिपीटेशन वैल्यू बा रिकरिंग वैल्यू रही। फॉर एग्जांपल आम कहले कौन रूट टू रूट थ्री रूट फाइव पाई एटसेट्रा, देख ये जो पाई अच्छे पाए आम आपको आप्रोक्सीमेटली के लिखुंत आम पाई वैल्यू 22 डिवाइडेड बाय 7 बोली लिखुंत आप्रोक्सीमेटली, हाँ कि ना रूट टू वैल्यू को आम के लिखुंत आप्रोक्सीमेटली 1.414 1.414, रूट थ्री को लिखुंत 1.732, रूट फाइव को आम के लिखिपर 2.24,
approximately ए दुटा वैल्यू ए तीन टा वैल्यू तुमको मन रखा पड़ो रुट टू 1.414 रुट थ्री 1.732 रुट फाइव 2.24 तो ये यही फॉर्मेट रे चलो तो कौन आसला ए जो पाई भी अच्छे पाई रो वैल्यू को आम कौन कौन 3.141 कि कहले कि 22/7 जो आम डिस्कस कर 22/7 अच्छा 22/7 रेशनल कि इरेशनल कंप्लीटली रेशनल चेक करवा 22/7 रेशनल हो कि इरेशनल हो देख ये 7 3 21 ये आसला 1 डेसिमल पॉइंट 0 1 7 3 30 4 28 2 20 2 14 6 68 56 4 40 5 35 5 57 49 1 0 1 7 3 30 4 28 20 देख पुणी आउ थरे रिपीटेशन फॉर्मेट को पळे आसला ता माने 3.14287 परे पुणी रिपीटेशन पार्ट को पळे आसला तले जदी रिपीटेशन पार्ट को पळे आसला त माने एटा कोन हबो तमरो ना रेशनल नंबर हबो तले 22/7 जोंटा आछे ये होउछि रेशनल नंबर बट जेहेतु पाई रो वैल्यू 3.141 काहे कि नि आउछि ता जो डेसिमल पॉइंट परे पाई रो वैल्यू 1 बिलियन 1 ट्रिलियन पॉइंट पर्यंत बाहर कराइछि ना कि सेठी कोनोसी टर्मिनेशन पॉइंट आसुछि ना कि सेठी तमर कोनोसी रिपीटेशन वैल्यू आसुछि दैट्स व्हाई पाई रो वैल्यू माने कोन कहउछन्ती ना इरेशनल नंबर बोली आमे कहउछन्ती नेक्स्ट रुट टू वैल्यू 1.414 रुट थ्री 1.732 रुट फाइव 2.24 ए सब जो वैल्यू अच्छे या मन रखा पड़ो कहीं आम अप्लाई कर मेन्सुरेशन अप्लाई कर अलजेब्रा भी किसी आम अप्लाई कर दि जार दी रेशनल नंबर एंड इरेशनल नंबर इज दैट क्लियर सो तो ये आसीगला कौन ना रेशनल नंबर कनसेप्ट एंड इरेशनल नंबर कनसेप्ट है जो पाई अच्छे आम कौन करती पढ़ भी चाहते करंट अफेयर भी पढ़ु पाई डे सेलिब्रेशन करा जाए 14th March पाई डे बोली सेलिब्रेट करा जाए ना नहीं ठीक अच्छे छाड़ तो इरेशनल आउ इरेशनल नंबर जो रहा ये रहा तुम परफेक्ट डेसिमल टर्मिनेशन पॉइंट रिपीटेटिव वैल्यू गोटे कंडीशन सैटिस्फाई कर ये दुटा जगह कंडीशन सैटिस्फाई करना तो बेसिकली आपको वैल्यू मन रखिए रुट टू 1.414 रुट थ्री 1.732 रुट फाइव 2.234 है पाई है तुम 3.141 क्लीयर रियल नंबर रियल नंबर्स इंक्लूड रेशनल एंड इरेशनल नंबर्स बोथ एंड डिनोटेड एज कैपिटल आर से कौन कौन रियल नंबर एक्चुअली रियल नंबर रो मीनिंग कौन रियल नंबर एक्चुअली मीनिंग होची जदि ये नंबर लाइन अच्छे नंबर लाइन ये सपोज आम कौन आसीगला ना जीरो एपटे कौन आसला प्लस 1 प्लस 2 प्लस 3 ये एमती जीव एपटे के आसो -1 -2 -3 ये एमती जीव ना ये एपटे प्लस इनफाइनाइट तक जीव ये एपटे माइनस इनफाइनाइट तक जीव तम मैंने बेसिकली से कौन कौन जदि गोटे नंबर को तुम नंबर लाइन ले रिप्रेजेंट कर इफ ए नंबर इज रिप्रेजेंटेड इन ए नंबर लाइन इफ ए नंबर इज रिप्रेजेंटेड इन ए नंबर लाइन देन द नंबर इज रियल नंबर देन द नंबर इज रियल नंबर व्हिच इनक्लूड्स बोथ रेशनल एंड इरेशनल तो 7/9 रुट टू पाए ये सबूतक कौन थे काउंट हम ना रियल नंबर काउंट हम इज दैट क्लियर तो ये सबूतक पार रियल नंबर काउंट हम क्लीयर तम मैंने बोथ रेशनल एंड इरेशनल कॉम्बिनेशन रेशनल एंड इरेशनल कॉम्बिनेशन बोथ इंक्लूड रेशनल एंड इरेशनल कौन आसो रियल नंबर रियल नंबर क्या कह कहे ना जो नंबर को आम नंबर लाइन रे रिप्रेजेंट कर रियल क्लीयर तो आप गोटे एएस रे क्वेश्चन थी 2015 एएस रे आप क्वेश्चन थी क्वेश्चन कौन थी मुझे कहूँ बर्तमान पर्यटन आम जहाँ पढ़ले तार मुझे समराइज कराऊ जहाँ भी पढ़ला आम टाइप्स ऑफ न्यूमेरल्स भितर जहाँ भी पढ़ले तो जो न्यूमेरल्स आम कहले बेसिकली द न्यूमेरल्स ऑफ इज ऑफ टू टाइप्स वन इज योर रियल नंबर एनदर इज योर इमेजिनरी नंबर कौन गोटे रियल नंबर आउ गए इमेजिनरी नंबर जस्ट अब कहली रियल नंबर क्या कह व्हिच कैन बी रिप्रेजेंटेड इन नंबर लाइन इमेजिनरी नंबर व्हिच कैन नॉट बी रिप्रेजेंटेड इन
नंबर लाइन आम प्लस टू जो मन साइंस थी प्लस टू साइंस पढ़ी कौन कम्प्लेक्स नंबर गोटे पढ़ी ना कम्प्लेक्स नंबर कम्प्लेक्स नंबर जेड रिप्रेजेंट कर जाए जो लिखी मुझ जेड इज इक्वाल टू ए प्लस बी आई तो मोड अफ जेड के आसे ए स्क्वयर प्लस बी स्क्वयर स्क्वयर रुट आई इक्वाल टू रुट ओवर अफ माइनस वन आई स्क्वयर इक्वाल टू माइनस वन आई को आम कौन कहते आई ओटा कौन पढ़ुते स्कूल प्लस टू आई ओटा बोली आम कहते तो ये आम सिलेबस ना तो बेसिकली आम यदि कह कि नंबर जोटा अच्छी बेसिकली ये कौन थाए ना रियल नंबर आ गए इमाजिनरी नंबर तो इमाजिनरी जो कनसेप्ट अच्छी ये आम सिलेबस ना तो ये कम्प्लेक्स नंबर आम सिलेबस ना तो कम्प्लेक्स नंबर को आम कमी रिप्रेजेंट करते ए प्लस बी वाई तो यहाँ छाड़देव एवं आम कहे रियल नंबर मैंने आम कौन कहे ना ह्विच कैन भी रिप्रेजेंटेड इन नंबर लाइन ह्विच कैन भी रिप्रेजेंटेड इन नंबर लाइन तो रियल नंबर जोटा अच्छी आम कौन कहे कम्बेसन अफ रेसनाल एंड इरेसनाल इनक्लूड बोथ रेसनाल एंड इरेसनाल तो रियल नंबर अंडे कौन आसा ना गोटे आसा रेसनाल नंबर आ गए कौन आसा इरेसनाल नंबर क्लीयर एवं जो रेसनाल नंबर अच्छी रेसनाल नंबर आम कौन कहे ना जहाँ को आम पी वाइ क्यू फर्माट्रे रिप्रेजेंट कर क्यू नट इक्वाल टू जीरो एंड पी एंड क्यू बोथ आर बिलंगस टू इंटीजर बोथ आर बिलंगस टू इंटीजर तो रेसनाल नंबर अंडर कौन आसला ना गोटे आसगला इंटीजर आ गए कौन आसगला डेसिमल नंबर पुणी तीन टाइप आम जो फ्राक्शन पढ़ा कौन एटा ना प्रॉपर फ्राक्शन इम्प्रॉपर फ्राक्शन आ गए आसला मिक्सड फ्राक्शन बेसिकाली तो तीन टा टाइप अच्छी डेसिमल नंबर बट आ भितर आहुरी बहुत सारा जिनमें पढ़ा कंटिन्यू फ्राक्शन कंपाउंड फ्राक्शन इनवर्स फ्राक्शन कम्प्लेक्स फ्राक्शन तो ये सब जिनमें पढ़ा तो ये डेसिमल नंबर भितर जाते हैं फ्राक्शन पढ़ा तो ये डेसिमल नंबर भितर आम डिस्कसन करेगा फ्राक्शन पढ़ा डिस्कसन करेगा तो रेसनाल नंबर आम कौन कहे गोटे आसला इंटीजर आ गए डेसिमल नंबर एवं इंटीजर आम कौन कही ना नेगेटिव इंटीजर गोटे थी नेगेटिव इंटीजर आ गए आसला पॉजिटिव इंटीजर आ गए कौन थी व्हिच इनक्लूड्स जीरो तो जीरो आउ पॉजिटिव इंटीजर्स को आम कौन कही होल नंबर एंड पॉजिटिव इंटीजर जोटा था पॉजिटिव काउंटिंग नंबर्स आपको आम कौन कहते नेचुरल नंबर बोली कहते तो जब आम देखापी जावा टोटाल सिनारियो कि जो आम पढ़ले तो न्यूमरल्स न्यूमरल्स अंडर रियल नंबर इमाजिनरी नंबर को छाड़ दबा आम सिलेबस ना तो रियल नंबर अंडर आसला रेसनाल नंबर इरेसनाल नंबर रेसनाल नंबर अंडर आसला इंटीजर एंड डेसिमल नंबर जो फ्राक्शन चैप्टर में कंप्लीट कराइबा प्रॉपर फ्राक्शन इम्प्रॉपर फ्राक्शन मिक्स्ड फ्राक्शन लॉट्स ऑफ क्वेश्चंस आर देयर इन केस ऑफ डेसिमल नंबर एंड इन केस ऑफ इंटीजर नंबर नेगेटिव इंटीजर नंबर जीरो एंड पॉजिटिव इंटीजर नंबर नेगेटिव इंटीजर मीन्स कौन कहली माइनस इनफिनिटी माइनस एन टू माइनस वन पॉजिटिव इंटीजर मीन्स प्लस वन टू प्लस एन रेदर इट्स नोन एज काउंटिंग नंबर्स और इट इज ऑल्सो नोन एज दि नेचुरल नंबर देन जीरो जदि आम इनक्लूड कर दूसरे पॉजिटिव इंटीजर जीरो व्हिच इनक्लूड्स नेचुरल नंबर इफ इनक्लूड्स विथ जीरो देन इट इज नोन एज योर होल नंबर तो दिस इज द कंप्लीट सिनेरियोज ऑफ टाइप्स ऑफ न्यूमेरल्स क्लियर सो अनदर पार्ट इज देयर तो इन केस ऑफ न्यूमेरल्स परफेक्ट नंबर्स सो परफेक्ट नंबर मीन्स If the sum of all the factors of a number, excluding the number itself, is equal to the number itself, then it is known as perfect number. से कौन पूछता है? मैं example तो रे पूछे दूँ जो. Suppose वो number हमने ले कौन है six. ठीक है जी. Six का factor कौन आ सीवा? हमें कहीं बा one आ सीवा वो factor, two आ सीवा वो factor, three आ सीवा वो factor, six आ सीवा वो factor. ये तो basic factor आ सीवा six रा. एबे कहले कौन ना इफ द सम ऑफ ऑल द फैक्टर्स ऑफ ए नंबर एक्सक्लूडिंग द नंबर इट्स अच्छा सिक्स रा फैक्टर गुडे सिक्स अच्छी कि नहीं तो सी कौन कहू ना एक्सक्लूडिंग द नंबर इटसेल्फ ता माने सही नंबर को काट दियो कैंसल कर दियो एंड रेस्ट ऑफ द जो फैक्टर्स रही गला ताको ऐड कर दियो सो थ्री प्लस टू प्लस वन ये केते हमको देला ना सिक्स के देला ना सिक्स देला ता माने आमे कहले जितले आमे सिक्स रा सब तक फैक्टर्स लिखी थिले एंड जते बेर आमे सही नंबर को छाड़ी देले एक्सक्लूड कर देले एंड बाकी जो रही गला फैक्टर ताको तले में सम अप करेले केते आसला द नंबर इटसेल्फ सो इफ दिस कंडीशन सैटिस्फाई इफ द सम ऑफ ऑल द फैक्टर्स ऑफ ए नंबर एक्सक्लूडिंग द नंबर इटसेल्फ इज इक्वल टू द सेम नंबर देन दैट नंबर इज ए परफेक्ट नंबर फॉर एग्जांपल 28 आमे 28 नउ चंदी आरे फैक्टर के आसीबो 1 आसीबो तापर के आसीबो 2 आसीबो नेक्स्ट के आसीबो 4 आसीबो नेक्स्ट के आसीबो 7 आसीबो नेक्स्ट के आसीबो 14 आसीबो आउर के आसीबो 28 निजे आसो आम कौन कहे एक्सक्लूडिंग द नंबर इटसेल्फ से नंबर को छाड़ दबा तो बाकी जो फैक्टर्स रहा आम कौन कर एड करवा सो 14 प्लस 7 21 प्लस 4 25 प्लस 2 27 प्लस 1 28 दैट मीन्स
सैटिस्फाई 28 ये कौन अच्छी 28 इक्वाल होगा तुम ये कौन होगा तुम परफेक्ट नंबर इफ यू चेक सपोज मुझे कहली कि 12 र फैक्टर किए आसो ना 1 तपर किए आसो 2 तपर किए आसो 3 तपर किए आसो 4 तपर किए आसो 6 तपर किए आसो 12 एति कि फैक्टर आसो 12 र एबे कोन कहले ना एक्सक्लूडिंग द नंबर इट सर ए नंबर को छाड़ देबा बाकी जो फैक्टर रहला ताको जदि हमें सम अप करेबा केते आसला 6 + 4 = 10 + 3 + 13 + 2 = 15 + 1 केते आसी गेला ना 16 6 4 10 3 13 2 15 16 तले केते आसी गेला 16 आसी गेला एटी कोन थला हम पाखरे नंबर 12 एटी तले फैक्टर को सम अप करेले एक्सक्लूडिंग द नंबर इटसेल्फ इक्वल टू केते आसी गेला 16 तो 12 कैन नॉट बी इक्वल टू 16 दैट्स व्हाई 12 कैन नॉट बी नॉट ए परफेक्ट स्क्वायर 12 कैन नॉट बी ए परफेक्ट स्क्वायर इज दैट क्लियर तो यदि ए कंडीशन हमर सैटिस्फाई करू छी देन से कोन हबो ना गुडे परफेक्ट स्क्वायर हेजो क्लियर एबे तो एबे क्वेश्चन अराइज हला कि जोंडा मु कहउथली कि 2015 एएसओ एग्जाम रे क्वेश्चन कोन थिला क्वेश्चन एया थिला कि 2 - √3 इज ए क्वेश्चन मार्क क्वेश्चन यही थिला ऑप्शन ए रे थिला रेशनल नंबर ऑप्शन बी थिला इरेशनल नंबर ऑप्शन सी रे थिला बोथ रेशनल एंड इरेशनल नंबर ऑप्शन डी रे थिला नॉन ऑफ दिस यू कैन चेक आल्सो 2015 एएसओ क्वेश्चन 2 - √3 इज अ क्वेश्चन मार्क तो फर्स्ट सपोज आमे कहले कि रूट थ्री तुम कह सर रूट थ्री हो गोटे इरेशनल नंबर इरेशनल नंबर रो वैल्यू जोटा अच्छी ताको तो आम जो इरेशनल नंबर जो वैल्यू अच्छी तार तो कौन रेशनल मैं कौन तार एक्जाक्ट वैल्यू तो किसी ना एप्रोक्सीमेट करके आम नि गोटे 2 - √3 गोटे इरेशनल नंबर को तुम जो गोटे नंबर माइनस करु तो ऑब्वियसली सी कौन नंबर आसो ना इरेशनल नंबर आसो तो आंसर किए आसो तुम ये इरेशनल नंबर तो आंसर थी इरेशनल नंबर बट जदि ये ऑप्शन रे नन ऑफ दिस प्लेस रे सपोज मुझे रखीदेली कौन ना रियल नंबर सपोज मुझे रखीदेली कौन ना रियल नंबर रखीदेली तो जदि प्लेस मुझे रियल नंबर रखीदेली तेल एवं आंसर कौन हो फर एक्जाम्पल आपको बुझाप आउ गए क्वेश्चन नौ सपोज सिंपल क्वेश्चन मुझे लिखिली 2 = A क्वेश्चन मार्क मुझे बर्तमान बहुत सारा ऑप्शन लिखुची ऑप्शन 1 मुझे कहली इवेन ऑप्शन बी मुझे कहली प्राइम ऑप्शन सी मुझे कहली नेचुरल ऑप्शन डी मुझे कहली होल ऑप्शन ई मु कहली इंटीजर ऑप्शन एफ सपोज मु कहली अमर कोन रेशनल नंबर आउट ऑप्शन रखी देली कोन ना रियल नंबर ए मु पचारली कोन ना 2 = A कोन आसीबो तो देखो ये जत्ते को हमें लिखी चंदी ये सब तो को सैटिस्फाई करची 2 केसेस रे काहे कि ना 2 तो गुडे इवन नंबर 2 भी गुडे प्राइम नंबर हो कि ना 2 गुडे नेचुरल भी नंबर 2 गुडे होल नंबर 2 गुडे इंटीजर नंबर 2 भी होची रेशनल नंबर 2 भी होची रियल नंबर का देखो नंबर लाइन तुम रिप्रेजेंट करि परिबो तले आंसर की आसीबो तो सब बेले आमे कोन करिबा ना ऑप्शन जदी एम्ती किछि अछि कंफ्यूजिंग बोला तो सब बेले लार्जेस्ट न्यूमेरल जे थिबो सी हबो हमर आंसर त माने एठी जदी मु ऑप्शन को नेबी तले आंसर की आस्तांता एठी ना रियल नंबर आस्तांता सिमिलर केसेस रे जदि ए टोटल टाक आम कनसीडर करवा ये कौन नंबर ना रियल नंबर 2 - √3 इज ए रियल नंबर तो जेहेतु ये ऑप्शन ले रियल नंबर नथिला तो आम ये कौन ऑप्शन बी को नहीं पार्बा इरेशनल नंबर जे कनसीडर आम कर तो फास्ट क्वेश्चन सल्व कला पूर्व न्यूमेरल्स वाला क्वेश्चन ले चेक करवा कि ऑप्शन जोटा आम पाखे अच्छी जो ऑप्शन आम पाखे अच्छी लार्जेस्ट वाला न्यूमेरल्स जे थी लार्जेस्ट न्यूमेरल्स जे थी ताकू ही आम सब चूज करने ट्राए कर क्लियर तो ये थिला तुम 2015 एएसओ क्वेश्चन सेकेंडरी जो क्वेश्चन थिला 2 - √3 इज ए क्वेश्चन मार्क इज दैट क्लियर परफेक्ट नंबर सरला तो ये तुम टाइप्स ऑफ न्यूमेरल्स भितर जहाँ भी थिला मुझे सब तक डिस्कस करदेली तो नेचुरल नंबर होल नंबर इंटीजर नंबर इवेन नंबर ओड नंबर कंजुक्यूटिव नंबर कंजुक्यूटिव इवेन नंबर कंजुक्यूटिव ओड नंबर प्राइम ट्विन प्राइम
को प्राइम रिलेटिवली प्राइम कंपोजिट नंबर रेशनल इरेशनल रियल परफेक्ट नंबर क्लियर नेक्स्ट जीवा जहाँ पर आम क्वेश्चन आरइज हे देख डिविजिबिलिटी रूल्स जो लिखी डिविजिबिलिटी रूल्स ये आगुरु इजी लेवल रो क्वेश्चन आसूला आगुरु कौन होता ना डिविजिबिलिटी रूल्स जो क्वेश्चन आसूला सिंपल सिंपल क्वेश्चन आसूला एवं देखिए मुझे क्वेश्चन सेक्शन को जी डिविजिबिलिटी रूल्स को मुझ सेम क्वेश्चन को आम बहुत सारा ट्विस्ट मोड्रे क्वेश्चन को सल्व करवा बहुत सारा ट्विस्ट मोड्रे क्वेश्चन सल्व हम तुम देख तो बेसिक जिनस डिविजिबिलिटी रूल्स स्कूल बेल्ट पढ़ी आस गए टू थ्री फोर फाइव सिक्स एट नाइन टेन इलेवेन एति आम स्कूल बेल्ट पढ़ी आस तो नुआ जिन ये खाली जहाँ शिखबार अच्छे फास्ट आम बेसिक जिन शिखिदेपर नुआ जिनको आम जी फास्ट डिविजिबिलिटी बाय टू कनसेप्ट आम कहले व्वेन इट्स यूनिट्स प्लेस डिजीज इज इवेन और जीरो आम कहले इफ दि यूनिट प्लेस यूनिट डिजिट इफ दि यूनिट डिजिट ऑफ ए नंबर इज आइदर जीरो और टू और फोर और सिक्स और एट दैट मीन्स एनी इवेन नंबर जोटा आम लिखिंट डिजिट इज इवेन और जीरो देन दैट नंबर इज कम्प्लीटली डिविजिबल बै टू फर एक्जामपल ये यूनिट प्लेस के सिक्स तो अभीयसली डिजिबल बै टू ये यूनिट प्लेस के फोर तो अभीयसली इट इज अल्सो डिजिबल बै टू नेक्स्ट डिजिबल बै थ्री व्वेन दि सम अफ इट्स डिजिट इज डिजिबल बै थ्री इफ इन ए नंबर दि सम अफ दि डिजिट is divisible by 3 then that complete number is also divisible by 3 for example 94623 amo kon kori rachi na digit ro sum of the digit amko bahar kori bar tori kete asibo 3 plus 2 5 plus 6 11 plus 4 kete 15 plus 9 kete asla 24 tamane jodi 24 asigala tale 24 is divisible by 3 The 24 is divisible by 3, then this complete number is also divisible by 3. For example, next example ko jiba, add kariba 3 plus 2, 5 plus 6, 11 plus 7, 8 plus 4, 22 plus 2, 24 plus 3, 27 plus 6, 33. Now 33 is divisible by 3. So if 33 is divisible by 3, then this complete number is also divisible by 3. Is that clear? Divisibility by 4. When the number formed by last two digit is divisible by 4, or else we can say if the last two digit of a number is either 0, last two digit of a number is either 0 or last two digit is divisible by 4. Either last two digit is 4 or else last two digit is divisible by 4, then that particular number is always divisible by 4. For example, last two digit is here 36. 36 is divisible by 4. That means this total number is divisible by 4. Suppose this number, last two digit is 64. 64 is divisible by 4. That means this total number is also divisible by 4. You can write, suppose I can write 100. So last two digit is 0, so last two digit is 0 means this complete number is also divisible by 4, 25 into 4 equal to 100. So in case of divisibility of 4, so if the last two digit number is either 0 or last two digit is divisible by 4, then that particular number is always divisible by 4, clear? Next, divisible by 5. When the unit place digit is 0 or 5, jodi konosi number last digit, matlab unit digit 0 rahibo ya fir 5 rahibo, then that particular number is divisible by 5. Here the unit place is 5, that means it is completely divisible by 5. Here is 0, that means this also divisible by 5. Next, divisibility by 6. When the number is divisible by both and 2, both 2 and 3 simultaneously. दुई रोन रोन रुई रोन एमती केसेस आम नहीं पार्बानी दि नंबर मस्ट बी डिविजुअल बाय बोथ टू एंड थ्री साइमल्टेनियसली देन दैट नंबर इज डिविजुअल बाय सिक्स फॉर एग्जांपल दिस इज द नंबर सो लास्ट डिजिट इज सिक्स इफ द लास्ट डिजिट इज सिक्स दैट मीन्स इट इज डिविजुअल बाय टू एंड सम ऑफ द डिजिट सिक्स प्लस थ्री नाइन प्लस टू इलेवेन प्लस फोर फिफ्टीन प्लस सेवेन ट्वेंटी टू प्लस सिक्स
28 plus 2, 30. 30 means 3 is divisible. That means 2 is divisible, 3 is divisible. That means complete number is divisible by 6. Next, unit place is 2. The unit place rate 2 achi, that means a divisible by 2 hobo compulsory. And sum of the digit 2 plus 7 9 plus 6 15 plus 7 22 plus 8 30 plus 4 34 plus 2 36 plus 3 39 is divisible by 3. So unit place is 2 matlab divisible by 2. Sum of the digit is 39 means divisible by 3. Then the total number is, if this number is divisible by both 2 and 3, then this total number is divisible by 6. You can say divisible by 6. Is that clear? So first time in the clear corner, divisible by 2, divisibility by 3, divisible by 4, divisibility by 5, divisible by 6. So 6 case re ame kon koile na jodi gote number kon rochi na both 2 and 3, both 2 and 3 re simultaneously divisible hochi, then that number is divisible by 6. Next concept ko asiba ame, which is divisibility by 7. Divisibility by 7. Listen, divisibility by 7 aro kichi actually ame dekhia pai jiba aro konsi application hi nahi. Reason is that ame to school le bi poduthule ame 2 3 4 5 6 par ame 8 poduthule nahi ki ame divisibility by 7 ame poduthule. Reason is that there is no application of divisibility by 7. Fir bhi ame edi kahi dochu ki divisibility by 7 no actually rules kona, it is of two types. Matlab ame dui ta tarika re tumhe aku solve kari paribo, dui ta tarika re tumhe solve kari paribo. First hochi when difference between twice the digit at once place means unit digit, and the number formed by other digits is either 0 or multiple of 7. Era meaning kon dekhiba. For example, I am a number nele 581, a small number mu niche. So 581. So first jodi divisible by 7 pa ame check kariba, tale kemti check kariba na first ame check kariba ki unit place re kon achi. ना यूनिट प्लेस रे कौन अच्छे ना वन अच्छे, तो सी कौन कहे ना यूनिट प्लेस रे जो वैल्यू अच्छी सहित तुम कौन कर ना टू को गोटे मल्टीप्लाय कर दियो. जदि आम ये टू को मल्टीप्लाय करूँ तो वन इंटु टू इक्वल टू के आसगला टू. एबे ये जो वन थी आपको तो मल्टीप्लाय कर दे तो बाकी किए रही है रेस्ट किए थी ना 58. नाउ 58 माइनस ये वन इंटु टू के टू थी, सो 58 माइनस टू इज इक्वाल टू के आसगला 56 आसगला. नाउ 56 is completely divisible by 7. यदि 56 is completely divisible by 7 है गला, ताले 581 is also completely divisible by 7. Let's check another number. For example, हमें लिखिले कि 4, 3, 5, 2, 4, 3, 5, 2, 6. Suppose इनके नंबर अच्छे. आपको हमें चेक करवा कि डिविजिबल बाय 2 रे कौन सॉरी डिविजिबल बाय 7 ले आपको चेक करवा. फर्स्ट यूनिट प्लेस रे केते अछि ना 6, तो 6 इनटू 2 इज इक्वल टू केते आसी गला ना 12. 6 इनटू 2 इज इक्वल टू केते आसी गला 12. नेक्स्ट एबे 6 को कैंसिल कर दियो, बाकी के रहला ना 4 3 5 2 माइनस एडी केते थिला तमरो ना 12 थिला. सो व्हिच इज इक्वल टू 4, 3, 5, 2 रू 12 को तुम्हें कैंसल कर दियो, तले कितने आसो एटी ना 4, 3, 4, 0. क्लियर. नेक्स्ट अगेन कौन करवा ना अगेन जो ये 0 अच्छी यूनिट प्लेस 0 अच्छी अगेन 0 रे 2 मल्टीप्लाई कले कितने आसो 0, देन रेस्ट नंबर के रहीगला 4, 3, 4 माइनस 0 इंटू 2 0 दैट इज इक्वल टू 4, 3, 4. अगेन यूनिट प्लेस कितने अच्छे 4 केते मल्टीप्लाई करिवा ना 2, तो या से 2 को मल्टीप्लाई करिया केते दबो तुमको 8 ए रही गला के हे 43 माइनस ये केते आसी गला 8, तले 43 रु हमें 8 को माइनस करेवा तले ये केते आसी गला 35. नाउ 35 इज आल्सो डिविजिबल बाय 7. इफ 35 इज डिविजिबल बाय 7 देन दिस कंप्लीट नंबर 43526 इज आल्सो डिविजिबल बाय 7. बट प्रॉब्लम इज दैट कि यदि हमें एवळे मेथड रे हम याको सॉल्व करूचन तो दिस इज द लेंथी मेथड, तो रेदर डूइंग ऑल द थिंग्स वी कैन डायरेक्टली डिवाइड 4 3 5 2 6 डिवाइडेड बाय 7. क्लियर. तो 7 6 42 1 5 7 2 14 1 2 1
7, this is 5 and 6, 7, 8 is a 56. Now remainder is 0. If remainder is 0, then 4, 3, 5, 2, 6 is completely divisible by 7. This is one method. तो हमें इतनी की नौकरी की डायरेक्टली हमें डिवाइड करके भी चेक करी परिवार. This is one method. Second method is, suppose this number. यदि हमें इतनी एक क्वेश्चन ले, हमें यूनिट प्लेस से 2 मल्टीप्लाई करीबा, रेस्ट ऑफ़ द नंबर उपनी से डिजिट को माइनस करे, तो ये आहुरी लेंथी प्रोसीजर है जो. तो ये बुरा नंबर का हमें कौन करी परिवार? नंबर कौन अच्छी देखा? 6, 8, 9, 3, 2, 5, 6, 5, 8. ठीक अच्छी 5, 6, 5, 8. अबे हमें से कौन करिया कोई चाहिए? मैं यूनिट प्लस साइड रू, दैट मींस राइट हैंड साइड रू, हमें तीन तीन टा डिजिट को गोटे गोटे पेयर करेंगे ना. फॉर एग्जांपल, दिस इज वन पेयर एंड दिस इज वन पेयर. जेमते हमें 11 रे करथले अल्टरनेट डिजिट को हमें ऐड करथले तापर हमें माइनस करके चेक करबे जेमतिका. सिमिलरली डिविजिबल बाय 7 भी होजे सेमतिका कि फर्स्ट हमें कौन करिवा ना राइट हैंड साइड रो तीन तीनटा डिजिट को हमें फर्स्ट कौन करला ना पेयर कर देले. तापर कौन करिवा अल्टरनेट पेयर को ऐड करिवा, दैट मींस ये रहला गुटे पेयर, नेक्स्ट पेयर को छाड़ दियो, तापर रहला 689. तो ए दीटा पेयर को कौन कर दबा ना ऐड कर दबा. जदि हमें ऐड करूछन तले केते आसीबो 9 + 8 = 17, कैरी आसला 1, 8 + 5 = 13 + 1 = 14, कैरी आसला 1, नेक्स्ट 6 + 6 = 12 + 1, केते आसला 13. तो 1347. नेक्स्ट नेक्स्ट कौन करिवा ना आ पाकरे नेक्स्ट पेयर के थिला 325, तो आकु कौन करिवो एथिरु सबट्रैक्ट कर दियो. तो एडी केते आसीबो देखा, ये आसी गला केते तमरो 2, ये आसीबो केते 2, ये आसी गला 0, ये आसी गला 1. इज इट क्लियर? नेक्स्ट ए जो 1022 आसी गला, एबे कौन करो ना ए टोटल नंबर रे कौन करो ना 7 को डिवाइड कर दियो. जदि रिमाइंडर 0 आसी गला देन इट इज डिविजिबल बाय 7, जदि रिमाइंडर 0 न आसीला देन इट इज कंप्लीटली नॉट डिविजिबल बाय 7. देखो 7 1 7, केरी केते आसला 3 32, 7 4 28, केरी केते आसला 4 42, 7 6 42. इज देयर क्लियर? 7 1 7 3 32 7 4 28 4 42 7 6 42. Now it is completely divisible. So this complete number is divisible by 7. So this is the lengthy method, or you can check through this also. For example, this is one pair, this is one pair, but it is three digit nahi. To tumhe kaun karibo? It is zero lagai de kya gude pair kare dio. Ebe kaun karibo? Alternate pair ko add kariba. Tali ye kete achi tumaro 577, ye achi 65 577. एंड ये आसीगला तुम्हारा 0 6 5, ऐड कर 7 5 12 2, कैरी आसला 1 6 + 1 7 7 14, 4 कैरी आसला 1 5 + 1 6, कते आसीगला 642. एबे कोन करिवा ना 642 थिला, एबे नेक्स्ट पेयर के रही जाओ पकरे 432 रही जाई छी, एबे इटू 432 माइनस कर दबा. तो एडी कते आसीगला 0, ये आसीगला 1, ये आसीगला 2, एबे कते आसीगला 210. एबे इतरे केते डिवाइड करिवा ना 7, तो केते आस जीवो 7 3 21, ये गेला 0, तले 30 आसी गेला. तमे रिमाइंडर एठी भी कोन आसी गेला ना 0. तमे टोटल नंबर एबे कोन हे गेला तमरो डिविजिबल बाय 7. तो हमें आइदर एठी यूनिट प्लेस भी छोटो नंबर अछि, यूनिट प्लेस रे 2 को मल्टीप्लाई करी जेमती हमें कहले इधर सेमती मेथड रे करि परिबा. दि बडो नंबर, काफी बडो नंबर अछि, तो हमें कोन करिबा राइट हैंड साइड रु तीन तीन टा डिजिट को पेयर करि देबा, अल्टरनेट पेयर को ऐड करिबा, रेस्ट पेयर मान को सबट्रैक्ट कर देबा. इज देयर क्लियर? नेक्स्ट पार्ट कीजिए. नेक्स्ट हमें जीवा कोन ना डिविजिबल बाय 8. देखो डिविजिबल बाय जो 8 अछि, व्हेन नंबर फॉर्म बाय लास्ट 3 डिजिट इज डिविजिबल बाय 8. हमें 4 केसेस रे कोन कहिथिले डिविजिबल बाय 4 केसेस रे हमें कहिथिले, इफ द लास्ट 2 डिजिट नंबर ऑफ आर आइदर 0 और लास्ट 2 डिजिट ऑफ ए नंबर इज डिविजिबल बाय 4, देन दैट पर्टिकुलर नंबर इज डिविजिबल बाय 4. इन केस ऑफ डिविजिबल बाय 8 हमें कोन करिवा ना 8 केसेस रे हमें कोन करिवा ना, इफ द लास्ट 3 डिजिट नंबर्स आर 0 और लास्ट 3 डिजिट इज डिविजिबल बाय 8. ठीक अछि? फॉर एग्जांपल हमें लेले कोन ना 1000,
1000 लास्ट टू केतरा डिजिट अछि तीनटा जीरो अछि सो 1000 इज कंप्लीटली डिविजिबल बाय 8 और लास्ट 3 डिजिट मस्ट बी डिविजिबल बाय 8 फॉर एग्जांपल हम 8 देखले लास्ट 3 डिजिट केतरा अछि 424 8 रे डिवाइड करबा 8 5 जार 40 रहला केते 2 24 8 3 जार 24 सो दिस इज डिविजिबल बाय 8 देन कंप्लीट नंबर इज आल्सो डिविजिबल बाय 8 नेक्स्ट नंबर को आसीबा एडी केते अछि 728 8 डिवाइड करबा 8 9 जार 72 एंड 8 1 जार 8 तमे ए लास्ट 3 डिजिट अछि जो 728 अछि ये भी 8 रे डिविजिबल होउछि दैट मींस ए कंप्लीट नंबर डिविजिबल बाय 8 हबो इज दैट क्लियर सो 4 एंड 8 सिमिलर अछि 4 रे आसीबो लास्ट को 2टा 0 और लास्ट 2 डिजिट डिविजिबल बाय 4 8 रे कोन आसीबो लास्ट को 3टा 0 आसीबो और लास्ट 3 डिजिट डिविजिबल बाय 8 हो दरकार नेक्स्ट डिविजिबिलिटी बाय 9 डिविजिबल बाय 3 रूल्स जहा डिविजिबल बाय 9 आल्सो सेम इन केस ऑफ डिविजिबल बाय 3 आमे कहितिले इफ द सम ऑफ द डिजिट ऑफ अ नंबर इज डिविजिबल बाय 3 देन दैट पर्टिकुलर नंबर इज आल्सो डिविजिबल बाय 3 इन द सेम वे व्हेन द सम ऑफ इट्स डिजिट इज डिविजिबल बाय 9 देन दैट पर्टिकुलर नंबर इज डिविजिबल बाय 9 एग्जांपल को आसीबा सपोज एटी अछि 8 plus 5, 13 plus 3, 16 plus 6, 22 plus 5, केते आसी गला? ना 27, 27 means 9 ना डिविजिबल, next, 4 plus 5, 9 plus 6, 15 plus 2, 17 plus 1, 18 plus 3, 21 plus 4, 25 plus 2, 27, ये भी 27 आसी गला, तो ये भी कौन आसी गला? ना 9 रे डिविजिबल है जीवा, तो 9 रे डिविजिबल करिया पई हेले आइदर तमे कोन करिवो ना सब तक नंबर को ऐड करी के 9 रे डिवाइड करो और यू कैन अप्लाई डिजिट सम मेथड डिजिट सम रो मीनिंग हला या फॉर एग्जांपल हम गोटे नंबर लिखिले 583 फॉर एग्जांपल डिजिट सम मीन सब तक डिजिट को हम ऐड करिवा 5 प्लस 8 13 13 plus 3 केते आसला 16 again 1 plus 6 equal to केते आसीबो 7 that means a complete number रो digit sum केते आसला ना 7 जदि ये 7 आसी गला मते कहा द डिवाइड करिया थिला 9 रे तो 7 तो 9 ले डिविजिबल नु है त माने कंप्लीट नंबर को हम 9 ले डिविजिबल करै परिबा नहीं फॉर एग्जांपल एटी देखो 8 plus 5 13 13 plus 3 केते आसला 16 16 plus 6 22 plus 5 केते आसला 27 एबे देखो 2 plus 7 केता सी वाला 9 that means ये 9 ले divisible हबो तो for example ये digit sum तरह में करीबा जदि if the digit sum of 2 number is 9 if the digit sum of 2 number is 9 then that number is divisible by 9 so जदि गुड़े संख्या को हमें add करूँ चंदी digit sum 9 आसची हमें तब कौन करी परीबा ना cancel out करी परीबा for example ये देखो 4 out 5 add कर for example ये भी देखिबा 3 out 6 मिसेले केते ऐड करले केते आस्ते 9 त माने टोटल 3 आउ 6 को कैंसिल कर दियो 3 प्लस 6 9 त माने ये 9 ले डिविजिबल हे गला बाकी रहला के ना 8 प्लस 5 केते आसला 13 प्लस 5 केते आसला 18 18 मींस पुनी कोन आसीबो 1 प्लस 8 9 त माने ये भी 9 ले डिविजिबल लेवल इज देयर क्लियर डिजिट सम रो माने कोन फॉर एग्जांपल नेक्स्ट को जीवा देखो अगर हम ऐड करथिले केते आस्तुला सही 27 आस्तुला त माने 2 प्लस 7 केते आसीला 9 त माने 9 रे डिविजिबल हे गेला एबे डिजिट सम मेथड पकेबा फॉर एग्जांपल एडी 4 अछि एडी 5 अछि तले 4 प्लस 5 9 त माने ये वर्तन कैंसिल आउट हे जीवो एबे एडी 6 अछि 6 ये 3 केते आसीगला 9 डिविजिबल हे गेला नेक्स्ट एडी देखिया 2 प्लस 1 केते आसीला 3 3 प्लस 4 7 7 प्लस 2 9 त माने 4 plus 2, 6, ये है गला 3, तल केता आसी गला 9, तमने 9 जदी आसी गला, तमने ये भी कौन आसी गला तमरा, divisible by 9, तमने this total number is divisible by 9, is that clear? आइदर तमें सबू नंबर को add करी पारो, नहले digit sum रे भी तमें check करी पारो, whether that number is divisible by 9 or not, clear? Next, divisible by 10, when unit place of a digit is 0 jodi gude sankhya ra unit place re 0 rahi jauchi ta mane that number is always divisible by 10 for example a last 2 kon achi na 0 ad last 2 kon achi na 0 ta mane this total number is always divisible by 10 kahin na jodi ame aku itire ame 10 ku divide kale तो 0 0 तो कैंसिल हो गेला तो जति की नंबर रही गेला रिमेनिंग नंबर बाय 1 इज इक्वल टू दैट पर्टिकुलर नंबर बाय द मेरी 10 कले
जीरो जीरो कैनसल आउट होगा तो रिमेनिंग नंबर बाय वन इज इक्वल दैट पर्टिकुलर नंबर तो आमको किसी कर ना तो यदि डिजिट समा सॉरी डिजिट समझे यूनिट प्लेस जीरो रहीगला यूनिट डिजिट जदि जीरो रहीगला तले दैट पर्टिकुलर नंबर इज ऑलवेज डिविजिबल बाय 10 क्लियर नेक्स्ट द मोस्ट इंपोर्टेंट पार्ट इज डिविजिबिलिटी बाय 11 मोस्ट इंपोर्टेंट पार्ट डिविजिबिलिटी बाय 11 व्हेन द सम ऑफ डिजिट्स एट ऑड प्लेसेस एंड इवन प्लेसेस आर इक्वल और डिफर बाय ए नंबर व्हिच इज डिविजिबल बाय 11 फॉर एग्जांपल आपको भलसे बुझी दउची गुड एग्जांपल थ्रो रे हम बुझी जाउछ फॉर एग्जांपल ए नंबर टा को हम कैलकुलेट करले नंबर कोन अछि 294354175417 एंती अछि बर्तमान टोटल नंबर को हम चेक करिया पई चाहौ छी सपोज आउथर लिख दउची 294354417 सो वी हैव टू चेक दैट पर्टिकुलर नंबर 294354417 इज डिविजिबल बाय 11 और नॉट यू कैन काउंट और कैलकुलेट फ्रॉम द लेफ्ट हैंड साइड और ऑल्सो फ्रॉम द राइट हैंड साइड यू कैन काउंट फ्रॉम बोथ साइड ऑल्सो फॉर एग्जाम्पल इवन प्लेसेस ऑड प्लेसेस मीन्स नॉट डिजिट इवन प्लेसेस ऑड प्लेसेस फॉर एग्जाम्पल दिस इज प्लेस नंबर वन this is place number 1 2 3 4 5 6 7 8 clear so even places kya asibo na 2 4 6 8 to even places re jo number achi taku ame add kariba for example 9 plus 3 12 plus 4 16 plus 7 23 asigala एबे ओड प्लेस रे जो माने अछि तांको हम ऐड करिवा फॉर एग्जांपल 1 प्लस 5 6 प्लस 4 10 प्लस 2 12 डिफर बाय आइदर से माने इक्वल हवे मतलब ये भी 23 आसला ये भी 23 आसी अछि डिफर बाय ए नंबर डिविजिबल बाय 11 डिफर बाय इक्वल हबो आइदर दिरे ताको डिजिट इक्वल हबा दरकार नले समान कर जो डिफरेंस आसे फॉर एको डिफरेंस हम करेले तो डिफरेंस केते आसला एठी ना 11 डिफरेंस यदि 11 आसी नाउ 11 इज डिविजिबल बाय 11 यदि 11 इज डिविजिबल बाय 11 हे गला त माने दिस कंप्लीट नंबर इज आल्सो डिविजिबल बाय 11 क्लियर यू कैन आल्सो काउंट फ्रॉम दिस साइड आल्सो फॉर एग्जांपल 1 2 3 4 5 6 7 8 लिखथिले एबे सपोज आमे कोन करले ना आमे एपुड काउंट करिवा 1 2 3 4 5 6 7 8 क्लियर नाउ इवन प्लेस रे के रहला ना 1 इवन प्लेस मतलब 2 4 6 8 तोरी के आसला 1 प्लस 5 6 प्लस 4 10 प्लस 2 12 ओड प्लेस रे के आसला ओड प्लेस एटी वर्तमान कोन अछि 1 3 5 7 तो के आसी बट देखो ना 7 प्लस 4 11 प्लस 3 14 प्लस 9 23 एंकर डिफरेंस केते आसीबो आइदर तुमे 12 माइनस 23 भी करि परो माइनस 11 सो माइनस 11 इज आल्सो डिविजिबल बाय 11 सो you can count from this side or else from this side as your wish clear so you can solve this type of question either even and odd or previously I have already told you the even and odd are always in an alternate manner for example सो यू कैन काउंट फ्रॉम दिस साइड और फ्रॉम दिस साइड त माने कोन गोटे नंबर नबा नेक्स्ट नंबर को हम छाड़ीबा त माने अल्टरनेट नंबर हम चूज करिवा अल्टरनेट नंबर चूज करिवा तले अल्टरनेट नंबर केम चूज करिवा सपोज हम 2 चूज करले 9 को कैंसिल करले
फोर को चूज कले थ्री को कैनसल कले, फाइव को चूज कले फोर को कैनसल कले, वन को चूज कले सेवेन को कैनसल कले। तो जो मान को तुम चूज कल से आड कर टू प्लस फोर सिक्स प्लस फाइव इलेवेन प्लस वन ट्वेल्व, जो मान को तुम स्कीप कर दि नाइन प्लस थ्री ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस नाइन प्लस थ्री ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस फोर सिक्सटीन प्लस सेवेन ट्वेंटी थ्री। एगेन डिफरेन्स के आसगला माइनस इलेवेन, सो माइनस इलेवेन मीनस डिविजिबल बाय इलेवेन। लेट्स चेक एनअर एक्जाम्पल, लेट्स चेक एनअर एक्जाम्पल, फोर वन फाइव सिक्स टू फोर, फोर वन फाइव सिक्स टू फोर। अल्टरनेट अर्डर आम चेक करवा, फर एक्जाम्पल आम एक अर्डर आम चेक कर, तो गोटे नंबर चूज करवा नेक्स्ट नंबर को आम स्कीप करवा। फर एक्जाम्पल फोर को आम चूज कले वन को स्कीप करवा, फाइव को चूज कले सिक्स को स्कीप करवा, टू को चूज कले फोर को स्कीप करवा। इज दैट क्लियर? एबे जो मान को चूज कले से एड करवा, तो टू प्लस फाइव सेवेन प्लस फोर इलेवेन, माइनस जो नंबर को आम स्कीप करते फर एक्जाम्पल वन प्लस सिक्स सेवेन प्लस फोर के आसला इलेवेन। नाउ इलेवेन माइनस इलेवेन के आसगला ना जीरो, इलेवेन माइनस इलेवेन जीरो आसगला। डिफर बाय इवेन प्लेसेस आर इक्वल और डिफर बाय डिविजिबल बाय, एडी कौन आसला बोथ केस रे कौन आसगला इक्वल आसगला, त माने टोटल नंबर कौन आसगला डिविजिबल बाय इलेवेन आसगला। त माने हला या डिविजिबल बाय इलेवेन फ्रॉम तमे लेफ्ट साइड रु काउंट करो बा राइट साइड रु काउंट करो, गोटे नंबर चूज कर नंबर स्किप कर पुणी गोटे नंबर चूज कर पुणी गोटे स्किप कर, तो जो नंबर को चूज कला से आड कर, जो नंबर को स्किप कर आड कर, दीटा को कौन करना डिफरेन्स करदेव। जदि डिफरेन्स जीरो आसला और मल्टीपुल अफ इलेवेन आसला, दैट मीनस इलेवेन ट्वेंटी टू थर्टी थ्री फोर्टी फोर एमती किसी भी जदि आसला, देन दैट नंबर इज ऑलवेज डिविजिबल बाय इलेवेन। आई थिंक क्लियर? सो बेसिकली आम स्कूल लेवल ले एतिक तुम पढ़ते डिविजिबल बाय टू थ्री फोर फाइव सिक्स एट नाइन टेन इलेवेन। नेक्स्ट आम जीवा कंपिटेटिव एग्जाम लेवल को कि अदर केसेस कौन कौन एराइज हो पारे डिविजिबिलिटी रूल्स उपर, लेट्स स्पेशल केसेस। नेक्स्ट आम जीवा कौन ना स्पेशल केसेस को जीवा, यार किसी लिमिटेशन ना, बारंबार मुझे स्पेशल केसेस कौन सी लिमिटेशन ना, क्वेश्चन कौटू भी आसपा। फॉर एग्जांपल फर्स्ट हमें डिस्कस करेगा 16 25 125 16 रूल्स 8 केसेस हमें कौन पढ़ते 8 हमें कौन पढ़ते रूल्स इफ ए नंबर हैज लास्ट थ्री डिजिट एज जीरो और लास्ट थ्री डिजिट ऑफ ए नंबर इफ डिविजिबल बाय 8 देन दैट पर्टिकुलर नंबर इज डिविजिबल बाय 8 16 केसेस हमें कौन करवा ना इफ द लास्ट फोर डिजिट ऑफ ए नंबर इज जीरो और लास्ट फोर डिजिट ऑफ ए नंबर इज डिविजिबल बाय 16। लास्ट को चार्टा जीरो रहा दरकार और लास्ट को चार्टा जाक डिजिट 16 ले डिविजिबल हो दरकार, क्लियर? नेक्स्ट आसवा 25, नेक्स्ट आसवा 25 केसेस रे हमें कौन पढ़ते 5 रे हमें कौन पढ़ते इफ द यूनिट डिजिट ऑफ ए नंबर इज आइदर जीरो और 5 देन दैट पर्टिकुलर नंबर इज डिविजिबल बाय 5। तो 25 रे कौन आसीबो ना इफ द लास्ट टू डिजिट नंबर आर आइदर जीरो और लास्ट टू डिजिट ऑफ ए नंबर इज डिविजिबल बाय 25। लास्ट को दुटा जीरो रहा दरकार मैंने लास्ट दुटा डिजिट 25 रे डिविजिबल होता दरकार। क्वेश्चन ले भी मुझे करेबी डिविजिबल बाय 16 रो एप्लीकेशन ए सब एप्लीकेशन आम करवा। नेक्स्ट आसला कि 125 को कमी मन रख 25 रे कौन थी लास्ट को दुईटा जीरो 125 रे कौन हम लास्ट को तीन टा जाक डिजिट जीरो हबार अच्छे और 25 रे कौन थी लास्ट टू डिजिट 25 रे डिविजिबल हबार थिला। एठी आमे कौन देखिबा ना लास्ट को जो तीन टा डिजिट रहिबो से 125 रे डिविजिबल हबा दरकार। तो 125 रे रूल्स कहूँ इफ द लास्ट थ्री डिजिट ऑफ ए नंबर आर आइदर जीरो और लास्ट थ्री डिजिट ऑफ ए नंबर इज डिविजिबल बाय 125 देन दैट पर्टिकुलर नंबर इज ऑलवेज डिविजिबल बाय 125, क्लियर? नाउ गोटे ट्रिक टे दौची कि केमती मन रखा कि सर बहुत सारा नंबर हो गला केमती आम इजिली केमती आम मन रखा। तो इजिली मन रखापी गोटे ट्रिक दौर
बेसिकली बर्तमान तक आम जहाँ पढ़िले फॉर एग्जांपल आम टू केसेस पढ़िले थ्री पढ़िले फोर पढ़िले फाइव सिक्स सॉरी सेवेन तो आम नवानी एट नाइन टेन इलेवेन सिक्सटीन ट्वेंटी फाइव वन ट्वेंटी फाइव एति आम पढ़ले तो याको आम केमती मन रखा इजिली केमती मन रखा देख इजिली केमती मन रखा ये जो टू अच्छी दिस टू कैन बी रिप्रेजेंटेड एज टू टू दि पावर वन फोर कैन बी रिप्रेजेंटेड एज टू टू दि पावर टू एट कैन बी रिप्रेजेंटेड इन दि फॉर्म ऑफ टू टू दि पावर थ्री सिक्सटीन कैन बी रिप्रेजेंटेड इन दि फॉर्म ऑफ टू टू दि पावर फोर क्लियर फाइव कैन बी रिप्रेजेंटेड एज फाइव टू दि पावर वन ट्वेंटी फाइव कैन बी रिप्रेजेंटेड एज फाइव टू दि पावर टू सिमिलरली वन ट्वेंटी फाइव कैन बी रिप्रेजेंटेड इन दि फॉर्म ऑफ फाइव टू दि पावर थ्री दैट्स व्हाई इन केस ऑफ टू टू पावर के देख वन अच्छी ना नहीं से आम कहते टू केसेस आम यूनिट प्लेस को आम चेक कर बुझीगला कि ना टू टू दि पावर वन पावर ये वन अच्छी से टू डिविजिबिलिटी रूल्स आम चेक करुले आम कहते कि यूनिट प्लेस जीरो टू फोर सिक्स एट अच्छी कि नहीं चेक करा तुम टू पर आम कौन कर यूनिट प्लेस को चेक कर नेक्स्ट आस फोर पाक फोर केसेस पावर के देख ये टू से फोर केसेस आम कौन कहते ना जदि गोटे नंबर इफ द लास्ट टू डिजिट ऑफ ए नंबर इज आइदर जीरो और डिविजिबल बाय फोर मन रहा एट पाई ये पावर के देख ना थ्री जेहेतु ये पावर थ्री अच्छी से कौन कहते लास्ट थ्री डिजिट को आम चेक करती आइदर लास्ट थ्री डिजिट जीरो हवा दरकार ना लास्ट थ्री डिजिट एट्रे डिविजिबल होता दरकार सिमिलरली सिक्सटीन पर आम पावर कौन लिखिंट ना पावर फोर लिखिंट तो से सिक्सटीन पर आम कौन कर लास्ट फोर डिजिट को आम चेक करवा आइदर जीरो रास्ट फोर डिजिट और लास्ट फोर डिजिट मस्ट बी डिविजिबल बाय सिक्सटीन हवा दरकार बुझीगला से टू रक्सटेड है फोर फोर रक्सटेड है एट एट्र एक्सटेड है सिक्सटीन पावर वन मतलब यूनिट प्लेस पावर टू मतलब लास्ट टू प्लेस पावर थ्री मतलब लास्ट थ्री प्लेस पावर फोर मतलब लास्ट फोर प्लेस क्लियर हो गला फाइव केसेस को आसवा फाइव रि पावर केते अछि ना वन अछि हेते लागि फाइव केसेस रे हम कोन करथुले ना यूनिट प्लेस को हम चेक करथुले आइदर जीरो रहइबो नले फाइव रहइबो तो यूनिट प्लेस चेक करथुले गोटे प्लेस लास्ट प्लेस ट्वेंटी फाइव केसेस रे कोन करथुले हम लास्ट टू प्लेसेस आइदर जीरो होथुला ना लास्ट टू प्लेसेस पचीस रे डिविजिबल होथुला वन ट्वेंटी फाइव केसेस रे हम कोन कहथुले ना लास्ट थ्री प्लेसेस हम चेक करबा तो जेहतु पावर थ्री अच्छी तो लास्ट थ्री प्लेसेस आम चेक करवा तो लास्ट थ्री प्लेसेस आइदर जीरो रही पार ना लास्ट थ्री प्लेसेस डिविजिबल बाय वन ट्वेंटी फाइव रहा दरकार बुझीगला क्लियर तो ये पड़ेगा टू फोर एट सिक्सटीन फाइव ट्वेंटी फाइव वन ट्वेंटी फाइव नेक्स्ट पार्ट को जीवा नेक्स्ट पार्ट सपोज अच्छी नेक्स्ट पार्ट को जीवा फॉर एग्जांपल डिविजिबल बाय थ्री एंड डिविजिबल बाय नाइन ये जो डिविजिबल बाय थ्री अच्छी आउ डिविजिबल बाय नाइन अच्छी दिज आर कंप्लीटली सेम यस और नो बोथ केसेस रे हम कौन चेक करते इफ दि सम ऑफ द डिजिट इफ दि सम ऑफ द डिजिट ऑफ ए नंबर इज डिविजिबल बाय थ्री देन इट इज डिविजिबल बाय थ्री इफ दि सम ऑफ द डिजिट इज डिविजिबल बाय नाइन देन इट इज डिविजिबल बाय नाइन सो इन बोथ केसेस कंडीशन इज सेम बट दैट डजंट मीन दैट वी कैन नॉट से कि इफ ए नंबर इज डिविजिबल बाय थ्री then that particular number is also divisible by 9 we can't say we may not say it can be or it cannot be for example ame kahile ki 6 now 6 is divisible by 3 but 6 is not divisible by 9 but if a number is divisible by 9 then that particular number is always divisible by 3 if 9 le divisible hei gala so 3 re compulsory कंपलसरी से डिविजिबल हम बट थ्री रे जदि डिविजिबल हैला से नाइन रे मे बी डिविजिबल हो पारे मे नॉट बी मे बी और मे नॉट बी हो पारे न हो पारे से किसी मैंडेटरी ना बट नाइन रे हो मतलब तीन रे हवाटा कंपलसरी नेक्स्ट जी टेन ये तो सब सस्ता जिनस कहीं लास्ट को कौन रहीबार अच्छे जीरो रहीबार अच्छे क्लीयर तो आमको मन रखापी कौन पड़ा केवल ना इलेवेन इलेवेन हमें कौन कहले
आइदर लेफ्ट रु काउंट करिबा नले राइट रु काउंट करिबा हो कि ना अल्टरनेट दीदी इवेन आउट बर्तमान भूली जाओ कहीं तुम अल्टरनेट नौ मतलब इनडायरेक्टली तुम इवेन एंड ऑड ही तुम चूज कर तो आइदर लेफ्ट साइड रु काउंट करो बा राइट साइड रु तुम काउंट करो किसी असुविधा ना तो राइट साइड रु तुम जी काउंट करुच बा लेफ्ट साइड रु तुम जी काउंट करुच जो गोटे नंबर नौ आ गए नंबर को स्किप कर पुणी गोटे नंबर नौ पुणी गोटे नंबर स्किप कर जो नंबर को चूज कर एड कर जो नंबर को तुम स्किप करदे से एड करदे तापर दीटा को डिफरेंस करदेव जदि जीरो होगा डिविजिबल बाय इलेवेन जब मल्टीपल अफ इलेवेन होगा मैंने ट्वेंटी टू थर्टी थ्री फोर्टी फोर एमती भी आसला तो डिविजिबल बाय इलेवेन हो थिंक दिस बेसिक्स आर क्लीयर नेक्स्ट आम जा जो डिविजिबिलिटी अच्छी सिक्सटीन ट्वेंटी फाइव वन ट्वेंटी फाइव तो कम्प्लीट होगा नेक्स्ट जो पार्ट रहा ट्वेल्व फिफ्टीन एट्टीन ट्वेंटी टू ट्वेंटी फोर थर्टी थ्री फोर्टी फाइव सेवेंटी टू एट्टी नाइंटी नाइंटी नाइन वन थर्टी टू वन फोर्टी टू वन फोर्टी फोर आई एम रिपीटिंग दैट कि आर कौन लिमिटेशन दैट इज नो लिमिटेशन क्वेश्चन किसी भी रखिपे तो आपको आम कमी सल्व करवा ना थ्रू द बेसिक डिविजिबिलिटी रूल्स बेसिक डिविजिबिलिटी रूल्स आम कौन पढ़े टू थ्री फोर फाइव सिक्स एट नाइन टेन इलेवेन बाय दिस पर्टिकुलर डिविजिबिलिटी रूल्स वी हैव टू सॉल्व ऑल दिस डिविजिबिलिटी केसेस फॉर एग्जाम्पल आई हैव ऑलरेडी टोल्ड इन केस ऑफ प्राइम नंबर ट्विन प्राइम को प्राइम रिलेटिवली प्राइम नंबर द बेसिक सिमिलैरिटी बिटवीन देम एमंग देम इज द एचसीएफ बिटवीन देम इज ऑलवेज वन सिमिलर इन दिस केस ऑल्सो इफ the question is on divisibility of 12 then what we have to do you have to break 12 into two number in such a manner that the hcf between that particular number is 1 12 ko ame empty dita number were break kariba jemti ki se dita number bhitare konosi common factor asunathiba darkar or else hcf keta asthuba darkar na 1 So if we break 12 into two number in such a manner that their HCF must be 1, then we can say 12 can be written as 3 and 4. Matlab 3 into 4 equal to 12. But you cannot say 6 and 2. Because in case of 6 and 2, your HCF is 2. But in case of 3 and 4, your HCF is 1. That's why we have to choose 3 and 4. Clear? Next. In case of 15, ame kon choose kari pariba? Na 3 and 5. Because 3 into 5 hala 15 and the HCF of 3 and 5 is 1. In case of 18, we have to choose 2 and 9. You cannot say 3 and 6. Because in case of 3 and 6, HCF will be 3. So it cannot be. HCF always must be 1. So for 18, we have to choose 2 and 9. 22. 2 and 11. 2 into 11, 22. HCF is also 1. In case of 24, we have to choose 3 and 8. SCF is 1 and 3 into 8 20 you cannot say ki 4 and 6 because 4 and 6 SCF is 2 so it cannot be SCF must be 1 so 24 3 and 8 33 kon likhiba 3 and 11 44 4 and 11 55 5 and 11 similarly 45 we can write 45 5 and 9 5 into 9 45 HCF between 5 and 9 is 1 you cannot say that the 3 and 15 3 and 15 hai gele HCF kete hi jo 3 hi jo to 3 ko me choose kar pariba ni amku 1 darkar ache 72 kon likhiba 8 and 9 8 and 9 80 ko kon likhiba tumhe koi ban ki sir 8 and 10 na 8 and 10 to nu hai HCF hi jo 2 hi jo तो 80 मतलब वी हैव टू चूज 5 एंड 16 सो 5 इंटू 16 80 एस एफ इज ऑल्सो 1 90
यू कैन चूज 9 एंड 10. SF इज 1 एंड 9 इंटू 10 इज 90. 99, 9 एंड 11. 9 इंटू 11, 99. SF इज ऑल्सो 1. नेक्स्ट 132, 11, 11 एंड 12. 11 एंड 12. 11 एंड 12. 11 इंटू 12, 132. SF इज 1. 144, 9 एंड 16. 9 एंड 16, SF किछ अछि नहीं, 1. तो 9 इंटू 16, 144. सो यू हैव टू रिमेंबर ऑल दीज स्पेशल केसेस बिकॉज nowadays whatever the question is coming in your exam is completely based on special cases. Thik achi? So 12, 3 and 4, 15, 3 and 5, 18, 2 and 9, 22, 2 and 11, 24, 3 and 8, 33, 3 into 11 or 3 and 11, 45, 5 and 9, 72, 8 and 9, 80, 5 and 16, 90, 9 and 10, 99, 9 and 11, 72, 8 and 9, 132, 11 and 12, 144, 9 and 16. I think special case is completely clear. Ebe jiba, next part ku jiba. Magic numbers. एबे आ ऊपर भी मैक्सिमम क्वेश्चन आसीबा स्टार्ट हे गेलानी स्पेशल केसेस रे आसतुला एबे मैजिक नंबर ऊपर भी क्वेश्चन आसीबा स्टार्ट हे गेलानी मैजिक नंबर माने कोन देखो वेरी इंटरेस्टिंग ए नंबर इन द फॉर्म ऑफ एक्स वाई एक्स वाई नंबर इन द फॉर्म ऑफ एक्स वाई इज कंप्लीटली डिविजिबल बाय 101 मीनिंग इज दैट एक्स वाई लिसन एक्स वाई इज ए टू डिजिट नंबर अगेन लिखा हो एक्स वाई दैट मीन्स गोटे टू डिजिट नंबर को आम दुई थर रिपीटेशन कर रखिंट फॉर एग्जांपल मु कहली 23 23 देखो एक्स वाई फॉर्मेट रे अच्छी कि नहीं अच्छी सो इफ ए टू डिजिट नंबर रिपीट्स ट्वाइस गोटे टू डिजिट नंबर दुई थर रिपीट होन दैट पर्टिकुलर नंबर इज ऑलवेज डिविजिबल बाय 101 काहे कि 101 कह दउछ फॉर एग्जांपल आउ बगर कोन थिला देखो एक्स वाई यूनिट प्लेस 10th प्लेस 100th प्लेस 1000th प्लेस तो व्हिच इज इक्वल टू एक्स को हम कोन लिख परिवा ना 1000x हबो कि नहीं वाई को कोन लिखिबा ए वाई को 100y एपट तुम एक्स जगह कौन लिख पार 10x प्लस ये तो 1 इंटू वाई दैट मीन्स वाई व्हिच इज इक्वल टू 1000 ये 10 तले कितना आसी गला 1010x प्लस 100 ये लो 101y अच्छा धीरे धीरे कॉमन कितना आसीबो 101 कॉमन आसीबो कि नहीं यदि 10 कॉमन आसी 101 कॉमन आसी गला तले कौन आसी गला 10x प्लस वाई क्लियर ना नहीं मु कौन कहली नंबरटा क्या द्वारा डिजिबल हम 101 ले कहीं तुम जी 101 तुम डिवाइड कर 101 101 कैंसल आउट क्लियर दैट्स व्हाई 10x प्लस वाई इज ऑलवेज डिविजिबल बाय 101 10x प्लस वाई मतलब टू डिजिट नंबर यस और नो 10x प्लस वाई टू डिजिट नंबर दैट्स व्हाई टू डिजिट नंबर इफ रिपीटेड ट्वाइस देन दैट पर्टिकुलर नंबर इज ऑलवेज डिविजिबल बाय 101 यू कैन से 34 divisible by 101 in sometime in option 101 may not be present at that moment option re kon thibo na least 3 digit prime number kali ame koithile prime number n matlab gude prime number kon thia darkar na dui ta factor re darkar two factor 1 and the number itself that's why 101 is also a prime number and 101 is the 3 digit least 3 digit प्राइम नंबर लिस्ट थ्री डिजिट प्राइम नंबर इज वन तो ऑप्शन रे आइदर 101 थाई परे और लिस्ट थ्री डिजिट प्राइम नंबर भी लिखा हुई थी
क्लियर हो गल जब गोटे टू डिजिट नंबर ट्वाइस रिपीट है तो से संख्या सब बेले 101 डिविजिबल तो मैजिक नंबर फास्ट कौन आसगे ना एक्स वाई एक्स वाई। नेक्स्ट पार्ट को ए नंबर इन द फॉर्म ऑफ एक्स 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 इज कंप्लीटली डिविजिबल बाय 7 11 13 21 37 1001 दैट मींस ए जो एक्स अच्छी आपको हमें केथर रिपीट करते हैं 6 टाइम्स 1 2 3 4 5 6 6 टाइम्स दैट मींस इफ ए नंबर एडी कौन थिला इफ ए टू डिजिट नंबर रिपीट्स ट्वाइस एडी हमें कौन कहबा इफ ए नंबर रिपीट्स 6 टाइम्स दैट मींस 1 2 3 4 5 6 यू कैन आल्सो राइट 6 6 6 6 6 6 सो इफ ए पर्टिकुलर नंबर इफ ए पर्टिकुलर नंबर रिपीट्स 6 टाइम्स देन दैट पर्टिकुलर नंबर इज ऑलवेज डिविजिबल बाय 7 13 21 37 1001 7 11 13 21 37 1001 नेक्स्ट ए नंबर इन द फॉर्म ऑफ एक्स वाई जेड एक्स वाई जेड एक्स वाई जेड एक्स वाई जेड दैट मीन्स व्हाट ना एक्स वाई जेड मीन्स गोटे थ्री डिजिट नंबर अगेन एक्स वाई जेड लिखाई थ्री डिजिट नंबर रिपीट्स ट्वाइस एडी कौन थिला टू डिजिट नंबर रिपीट ट्वाइस देन डिविजिबल बाय 101 इफ ए सिंगल नंबर रिपीट 6 टाइम्स देन डिविजिबल बाय 7 13 21 37 1001 एंड इफ ए थ्री डिजिट नंबर रिपीट ट्वाइस देन दैट पर्टिकुलर नंबर इज डिविजिबल बाय 7 11 13 1001 7 11 13 1001 सो ए नंबर इन द फॉर्म मतलब फॉर एग्जांपल हमें कहि परबा 253 253 क्लियर 624 624 इफ ए थ्री डिजिट नंबर रिपीट्स ट्वाइस इफ ए थ्री डिजिट नंबर रिपीट्स ट्वाइस देन दैट पर्टिकुलर नंबर इज ऑलवेज डिविजिबल बाय 7 11 13 1001 6 टाइम रिपीट हेले एक्स्ट्रा कौन आसला खाली 21 37 बट एही केसेस रे 21 और 37 रहिबो नाही। नेक्स्ट ए नंबर इन द फॉर्म ऑफ एक्स वाई एक्स वाई एक्स वाई अच्छा एक्स वाई गुडा 2 डिजिट नंबर अगेन एक्स वाई गुडा 2 डिजिट नंबर अगेन एक्स वाई गुडा 2 डिजिट नंबर दैट मींस गुडा 2 डिजिट नंबर 3 टाइम्स जदि रिपीट हे जाउची देन दैट नंबर इज कंप्लीटली डिविजिबल बाय 10101 10101 फॉर एग्जांपल हमें कहले 23 23 23 फॉर एग्जांपल हमें कहले 83 83 83 देन दिस नंबर इज ऑलवेज डिविजिबल बाय 10101 दीज आर दी मैजिक नंबर्स क्वेश्चन कला बेले मु यहां पर क्वेश्चन तुम करै आउ थरे कहि दउ छी मैजिक नंबर फास्ट केसेस आसला इफ ए टू डिजिट नंबर रिपीट्स ट्वाइस एक्स वाई एक्स वाई देन दैट पर्टिकुलर नंबर इज डिविजिबल बाय द लीस्ट थ्री डिजिट प्राइम नंबर व्हिच इज 101 सेकेंड केस इफ ए नंबर इन द फॉर्म ऑफ एक्स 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 दैट मीन्स ए सिंगल नंबर रिपीट्स 6 टाइम्स सिंगल नंबर रिपीट्स 6 टाइम्स देन दैट नंबर इज ऑलवेज डिविजिबल बाय 7 13 21 37 एंड 7 11 13 21 37 एंड 1001 थर्ड केस इफ ए थ्री डिजिट नंबर रिपीट्स ट्वाइस एक्स वाई जेड एक्स वाई जेड एक्स वाई जेड एक्स वाई जेड देन दैट नंबर इज डिविजिबल बाय 7 11 13 1001 नेक्स्ट इफ ए टू डिजिट नंबर रिपीट्स थ्राइस एक्स वाई एक्स वाई एक्स वाई देन दैट नंबर इज ऑलवेज डिविजिबल बाय 10101 आई थिंक दीज आर द मैजिक नंबर्स आई हैव क्लियर ऑल द मैजिक नंबर पार्ट्स ऑल्सो आई हैव क्लियर और आई हैव टोल्ड ऑल द डिविजिबिलिटी रूल्स अवेलेबल इन द वर्ल्ड ऑल्सो आउ आ बाहर आउ किछ क्वेश्चन आसीबार चांस ही नहीं गोटे है तुम बेसिक्स गोटे आसला तुम स्पेशल केसेस गोटे आसला तुम मैजिक नंबर्स एबे हमें देखिबा कि वैरायटीज ऑफ क्वेश्चन जो रहिबो डिविजिबिलिटी रूल्स उपरे आकु हमें सॉल्व करिबा नेक्स्ट क्लास रे
कि केमती डिविजिबिलिटी रूल्स को आमे अप्लाई करिबा ओटे तो बेसिकली आमे सॉल्व करिबा एंड नाउ एडेज रे जो क्वेश्चन आसी ट्विस्टिंग वाला क्वेश्चन इनडायरेक्ट मैनर जो क्वेश्चन पचारुची ताकु आमे केमती सॉल्व करिबा ता पूर्वर आ गोटे बेसिक जिनस मु कहि दउची फेस वैल्यू एंड प्लेस वैल्यू गोटे बेसिक जिनस मु खाली कहि दउची फेस वैल्यू एंड प्लेस वैल्यू प्लेस वैल्यू इज अदरवाइज नोन एज लोकल वैल्यू प्लेस वैल्यू इज अदरवाइज नोन एज लोकल वैल्यू प्लेस वैल्यू मीन्स व्हाट जो आम स्कूल पढ़ुंट स्थानीय मान क्लास टू क्लास थ्री तुम पढ़ुच प्लेस वैल्यू स्थानीय मान जहाँ कहुची लोकल वैल्यू कौन लिखाई देख फेस वैल्यू ऑफ द डिजिट इज द वैल्यू ऑफ द डिजिट इटसेल्फ इरेस्पेक्टिव ऑफ इट्स प्लेस इन द न्यूमेरल प्लेस वैल्यू ऑफ ए डिजिट इज द प्लेस एट व्हिच डिजिट इज प्रेजेंट मीनिंग कौन टोटल रो फेस वैल्यू एंड प्लेस वैल्यू फेस वैल्यू एंड प्लेस वैल्यू रो मीनिंग कौन ना फेस वैल्यू ऑफ द डिजिट इज द वैल्यू ऑफ द डिजिट इटसेल्फ इरेस्पेक्टिव ऑफ इट्स प्लेस इन द न्यूमेरल फॉर एग्जांपल आमे गोटे नंबर गोटे देखो 468432 468432 फॉर एग्जांपल मते क्वेश्चन पचारुची फेस वैल्यू ऑफ 8 केते आसीबो ना फेस वैल्यू ऑफ 8 कौन लिखा है देखो इज द वैल्यू ऑफ द डिजिट इटसेल्फ ता माने जहार प्लेस फेस वैल्यू पचारुची द नंबर इटसेल्फ 8 इरेस्पेक्टिव ऑफ इट्स प्लेस इन द न्यूमेरल ए नंबर भितर 8 जे कोनोसी प्लेस रे रहउची रहउ इरेस्पेक्टिव ऑफ द प्लेसेस इन द न्यूमेरल जो प्लेस रे रहउची भी रहउ फॉर एग्जांपल मते क्वेश्चन पचारुची 6 रो फेस वैल्यू केते आसीबो ना 6 4 रो फेस वैल्यू केते आसीबो ना 4 3 रो फेस वैल्यू केते आसीबो ना 3 2 रो फेस वैल्यू केते आसीबो ना 2 द नंबर इटसेल्फ इरेस्पेक्टिव ऑफ द प्लेसेस इन द न्यूमेरल बट जदि मते क्वेश्चन पचारि दउ छी कि प्लेस वैल्यू केते आसीबो प्लेस वैल्यू ना प्लेस वैल्यू ऑफ ए डिजिट इज द प्लेस एट व्हिच द डिजिट इज प्रेजेंट प्लेस वैल्यू हम को चूज करियार छी कि से डिजिट टा को प्लेस रे रहछि फॉर एग्जांपल 8 रो हमें प्लेस वैल्यू बाहर करिवो तले 8 बर्तन को प्लेस रे अछि यूनिट 10th 100 1000 प्लेस रे अछि 1000 प्लेस रे अछि मतलब 8 इनटू तार प्लेस रो वैल्यू केते अछि त 1000 सो व्हिच इज इक्वल टू 8000 इज दैट क्लियर फॉर एग्जांपल मो आउट एग्जांपल नै जाउछ सपोज 43538 मते क्वेश्चन पचारुछि कि 5 जो अछि आर फेस वैल्यू केते आसीबो ना फेस वैल्यू हमें कौन कहले सही नंबर आसीबो सही 5 आसीबो जदि मते पचारुछि कि सही 5 रो प्लेस वैल्यू केते आसीबो ना कौन करिवि ना 5 इनटू से प्लेस रो वैल्यू यूनिट 1000 सो 5 इनटू 100 सो व्हिच इज इक्वल टू 500 क्लियर तो आप क्वेश्चन सेमती आसीबार नहीं जदि आसी डायरेक्टली तो एमती पचारिबोनी कौन क्वेश्चन पचारि पारे मे भी गोटे क्वेश्चन कर दउछि फॉर एग्जांपल गोटे नंबर आमको दिया है 53824 क्वेश्चन पचारुछि कि फाइंड द डिफरेंस बिटवीन द प्लेस वैल्यू एंड फेस वैल्यू ऑफ 3 इन द न्यूमेरल इन द न्यूमेरल कौन कहला फाइंड द डिफरेंस बिटवीन द प्लेस वैल्यू एंड फेस वैल्यू ऑफ 3 इन द न्यूमेरल अच्छा 3 कौन अछि एडी अछि 3 रो फेस वैल्यू केते आसीबो ना 3 3 रो प्लेस वैल्यू केते आसीबो ना यूनिट 1000 तले केते आसीबो 3000 डिफरेंस पचारि छी दैट मींस 3000 माइनस 3 तले आंसर केते आसीबो 2997 ए टाइप में भी क्वेश्चन से पचारि परे प्लेस वैल्यू एंड फेस वैल्यू भीतर दैट मींस फेस वैल्यू होची द नंबर इटसेल्फ प्लेस वैल्यू फेस वैल्यू इज द नंबर इटसेल्फ इरेस्पेक्टिव ऑफ द प्लेसेस इन द न्यूमेरल प्लेस वैल्यू मतलब हमको देखिवार छ कि से को प्लेस रे डिजिट प्रेजेंट अछि प्लेस एट व्हिच द डिजिट इज प्रेजेंट क्लियर सो दीज आर द फेस वैल्यू एंड प्लेस वैल्यू सो इन टुडे क्लासेस वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड सिलेबस एस रो सिलेबस कौन थिला
नंबर सिस्टम स्टार्टिंग गले आम चैप्टर इन केस ऑफ नंबर सिस्टम आम पढ़ले फर्स्ट टाइप्स ऑफ न्यूमेरल्स नेक्स्ट आम पढ़ले कौन डिविजिबिलिटी रूल्स डिविजिबिलिटी रूल्स भितर आम नॉर्मल बेसिक्स जिनस पढ़ले 1625 125 टिके एक्सेप्शनल जिनस पढ़ले नेक्स्ट स्पेशल केसेस पढ़ले नेक्स्ट आम मैजिक नंबर पढ़ले एंड एवं पढ़ला आम फेस वैल्यू एंड प्लेस वैल्यू बा लोकल वैल्यू क्लियर सो इन द नेक्स्ट क्लास वी विल डिस्कस द एप्लीकेशन ऑफ डिविजिबिलिटी रूल्स आम कि क्वेश्चन डिसाइड करवा सॉल्व करवा जो थे कि फर्स्ट बेसिक रु आम सॉल्व करी एडवांस लेवल तक जी मतलब बेसिक रु एडवांस मतलब जितकी रूल्स अच्छे नॉर्मल रूल्स अच्छे अप्लाई करवा नेक्स्ट आम अप्लाई करवा कौन स्पेशल केसेस एंड मैजिक नंबर्स क्लियर आई थिंक ऑल द थिंग्स व्हिच आई हैव टॉट इन द फर्स्ट क्लास यू मे बी क्लियर जस्ट गो थ्रू द चैप्टर्स व्हिच आई हैव ऑलरेडी टॉट यू बेसिक रु हम स्टार्ट कर किसी हाईफाइ जिनस पढ़ी ना नॉर्मल जिनस ही पढ़ी आई थिंक भलसे पढ़ तो नेक्स्ट क्लास को आम कौन करवा क्वेश्चन को सॉल्व करवा ओके okay?